actively engaged in the growth and development of higher education. The membership of AIU includes all types of universities. It has 803 member universities, including 17 overseas universities, which are its associate members. And now about the host of this conference, the National Law University, Delhi. The National Law University, Delhi has been established by the NLU Delhi Act of 2008. It has a mandate to transform and redefine the process of legal education. The university aims to create a sui generis legal education system that is able to chisel a new generation of lawyers who are able, competent, humane, and who would permeate into the legal system of not only this country, but globally also, so as to meet the challenges of ever-evolving human society. Distinguished dignitaries and honorable vice chancellors, this university, in fact, all the universities have been described as the sanctuaries of the inner life of the nation. They have been described as the organs of civilization, where everything is being brought to the test of reason, venerable theories, ancient political institutions, time-honored social arrangements. A thousand things that a generation ago looked as fixed as the hills. You would agree that universities are considered as the homes of intellectual adventures. In this virtual conference today, I'm honored and proud to share with all of you that we have 500 distinguished vice chancellors present this morning who have immensely contributed in shaping the present as well as future of higher education in this country. To welcome such distinguished and intellectual academicians and honorable vice chancellors from across the country, I would request Professor Ranveer Singh Ji to give the welcome address. But before that, a brief introduction of Professor Ranveer Singh. He is the founder vice chancellor of National Law University, Delhi, as well as the founder vice chancellor of NALSAR, Hyderabad. He's been a vice chancellor for over two decades now. He's a member of various national and international organizations, such as Board of Management, International Association of Universities, Paris, Member Council, the Association of Commonwealth Universities, London, Founding Member, Board of Governors, Asian Law Institute, Singapore, Member Advisory Committee, Insolvency and Bankruptcy Board of India, and many others. And he has also been the past president of AIU and SEAKI. So welcome, aapka bahut bahut swagat hai. And now I request you to give the welcome remarks. Thank you, Prajita. I extend a very warm welcome to Honorable Dr. Ramesh Pokhriyal Nishank, Honorable Union Education Minister, Shri Kailash Satarthi, Social Reformer, and Nobel Peace Prize winner, Professor Anil Sahasrabuddhe, Chairman AICTE, Professor K.K. Agarwal, Chairman NBA, Professor D.P. Singh, Chairman UGC, Professor Tej Pratap, President AIU, Dr. Mrs. Pankaj Mittal, Secretary General AIU, all the Vice Chancellors, fellow academicians, ladies and gentlemen. You will recall that NLU Delhi was fully geared up to receive you on March 22nd for the AIU 94th Annual General Body Meet and National Conference on Reimagining Indian Universities from March 23rd to 25th at NLU Delhi. All arrangements were made and we were waiting for the final event to happen. The sudden COVID-19 situation, in spite of our best intentions, forced us to postpone the event. Since there was no choice left to hold the seminar in the way we wanted it to happen, only option left with us was to do it through a webinar. When the topic of the AIU conference was decided, we could never have imagined that we will be working on something which will be the future hold for us. The situation took a turn because of the COVID-19 pandemic that we not only in India, but the entire world started discussing. We are going to make the education institutions have also been greatly impacted by the pandemic and forced the HEIs to reinvent themselves and find ways and means of new ways of teaching and learning and assessing the students. The entire wheel of activities around education came to a standstill, and all of us anywhere and everywhere started reimagining the university's future. It is in this light that we are meeting this morning to discuss the new world around us. Some of the future thrust areas which have paved the way for reimagining higher education are
build a world-class education system which is conducive for the establishing of knowledge society, creation of liberal, multidisciplinary and interdisciplinary education ecosystem, substantive regulatory reforms, focus on policy relating to expansion with quality and access, recruitment of outstanding faculty, highlight the importance of governance and leadership, academic freedom and institutional autonomy, public funding and private philanthropy, further emphasis on internationalization and accreditation, global benchmarking, building trust and transparent decision making, institutional independence. The future must focus on a traditional learning model, pushing for online, open and distance learning as well. This is because the pandemic has brought a change in the dynamics of education. Early days of lockdown saw Indian regulators adopting a practical approach for continuity of education by urging colleges to offer online programs as well as making available learning material through SWAM platforms and or blended learning platforms, amongst other initiatives. Even thoughtful of steps such as internship, various courses, conduct exams online were taken for the benefit of students. The government even took reformative steps under leadership of our Honorable Prime Minister, such as allowing top 100 Indian universities to offer degree courses online in India. The NEP adds further impetus to online vocational, skill-based and continuing learning. Each one of these positive steps will move forward towards reforming education and supporting it in the times of crisis. It will also lend support to the government mission of Digital India and the growth demand for more flexibility in modes of delivery of education worldwide. Meeting the various challenges faced by higher educational institutions require innovative and out-of-box thinking. As individuals in charge of temples of learning, we must continuously strive to make our institutions socially relevant by imparting accessible, affordable, high-quality education. We must attempt to develop students who are professionally competent, technically sound, and socially relevant, and committed to justice, social, economic, and political. The global competencies need to be a part of every education, and the endeavor should be to see to it that bottlenecks are erased. Then only can we expect to provide the young India an atmosphere of world-class education research. The time has come to address the challenge of delivering the best quality education, which should be a role model for other developing economies with a clear and committed vision of a strong leadership and not merely showcase a pipe dream of the vision for the future generations, as it is the future which will stand to forfeit unless we don't act now. We must remember the famous words from Nelson Mandela, who was a great friend of India, when he said, "Education is the most powerful weapon which you can see to change the world." It is on our shoulders this great responsibility of how we are going to shape the change by reimagining the Indian universities and reinventing ourselves by drawing a new roadmap for the higher education institutions in India. We have to be relevant at the international level. At the same time, higher education institutions have to prepare themselves to meet the challenges thrown by artificial intelligence and disruptive technologies, which is a new wave of revolution across the globe. If the universities have to play a significant role and remain relevant to the society, they must be future ready. And finally, education is the passport to the future, for tomorrow belongs to those who prepare for today. I thank one and all for attending this conference. Thank you very much. Thank you very much, sir, for your words of wisdom and for the welcome remarks. Thank you so much. And now for the inaugural session, we also have with us the Secretary General of AIU, Dr. Mrs. Pankaj Mittal. An efficient woman Secretary General of the Association, Dr. Mittal has served as the founder Vice Chancellor of Bhagat Phool Singh Mahila Vishwavidyalaya, Haryana for 6 years and UGC for over 3 decades in different capacities, including the post of Additional Secretary. As Secretary General, she is instrumental in taking several initiatives for making AIU comparable to its counterparts in other countries. I request Dr. Pankaj Mittal to give the introductory remarks and tell us about the conference. Thank you, Aparajita. Maniye Kendriya Shiksha Mantri Dr. Ramesh Pokhriyal Nishank Ji, AIU ke Maniye Adhyaksh Professor Tej Pratap Ji, UGC ke Maniye Adhyaksh Professor DP Singh Ji,
एनबीए के माननीय अध्यक्ष प्रोफेसर के अग्रवाल जी, एआईसीटी के माननीय अध्यक्ष प्रोफेसर अनिल सहस्रबुद्धे जी, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी जो कि होस्ट यूनिवर्सिटी इस कॉन्फ्रेंस को होस्ट करती हुई, उनके वाइस चांसलर प्रोफेसर रणबीर सिंह जी, एआईयू के सभी पूर्व प्रेसिडेंट्स जो आज हमारे साथ जुड़े हैं, प्रोफेसर जेपी सिंह जुरेल जिन्होंने आज हमारा पोर्टल एआईयू का पोर्टल बनाया है, सभी वाइस चांसलर जो आज हमारे साथ जुड़े हैं और सभी शिक्षाविद जो जुड़े हैं, मैं आप सबका तहे दिल से एनुअल वाइस चांसलर्स कॉन्फ्रेंस जो कि री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज के थीम पर हो रही है उसमें आपका स्वागत करती हूँ। मैं माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री जी डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी की आभारी हूँ जिन्होंने न केवल इस सम्मेलन में शामिल होने के लिए समय दिया बल्कि हमें 34 वर्ष के बाद एक फॉरवर्ड लुकिंग इनोवेटिव स्टूडेंट सेंट्रिक नेशनल एजुकेशन पॉलिसी दी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति से एकेडमिया को जो इंडिपेंडेंस और ऑटोनॉमी मिली है उससे वो बहुत खुश हैं। इस नीति में लचीलापन है, स्वतंत्रता है और छात्र जो कि हमारे सबसे प्रमुख स्टेक होल्डर्स हैं वे सबसे अधिक खुश हैं क्योंकि उनके पास अब विषय चुनने की आजादी है, बेस्ट क्वालिटी ऑफ एजुकेशन पाने की आजादी है, किस स्पीड से पढ़ना है उन सब उसकी आजादी है और किस विषय को पढ़ना है इसकी आजादी है। तो इतनी आजादी हमारे छात्रों को आज तक कभी नहीं मिली। तो इस ऐसी नीति लाने के लिए भारत के माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय शिक्षा मंत्री जी के प्रति मेरी कृतज्ञता और बधाई। मैं प्रोफेसर डीपी सिंह जी का जो अध्यक्ष यूजीसी के हैं उनके आभारी हूँ, आज कई व्यस्तताओं के बावजूद वो हमारे साथ जुड़े। हमारे कॉन्फ्रेंस में उनका शामिल होना उनका विषय के प्रति प्रतिबद्धता को दर्शाता है। मैं प्रोफेसर के अग्रवाल जी अध्यक्ष एमबीए और प्रोफेसर अनिल सहस्रबुद्धे जी अध्यक्ष एआईसीटीई की आभारी हूँ कि वो आपके साथ जुड़े। प्रोफेसर सहस्रबुद्धे आजकल बहुत ज्यादा डिमांड में हैं, बहुत सारी कॉन्फ्रेंसेज में उनको जाना होता है पर वो उनको छोड़ के हमारे पास आए उसके लिए धन्यवाद। मैं एआईयू के चेयरमैन प्रेसिडेंट अध्यक्ष प्रोफेसर तेज प्रताप जी का इस सम्मेलन में हमारे साथ रहने के लिए आभारी हूँ कि उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस के लिए विशेष रूप से कोरोना के बावजूद दिल्ली की यात्रा की क्योंकि जो पंत नगर में उनका यूनिवर्सिटी है वहाँ नेटवर्किंग स्पेशली जब बरसात का मौसम होता है तो नेटवर्किंग बहुत बड़ा इशू हो जाता है। तो उन्होंने ये सोचा कि इस कॉन्फ्रेंस में हमें पूरी तरह से पूरे दोनों दिन बने रहना है तो इसलिए वो स्पेशली दिल्ली में आए और दिल्ली में आके इस कॉन्फ्रेंस को अटेंड कर रहे हैं, मैं उनकी आभारी हूँ। मैं इस नेशनल वाइस चांसलर्स कॉन्फ्रेंस की मेजबानी के लिए एनएलयू के वाइस चांसलर प्रोफेसर रणबीर सिंह जी के आभारी हूँ। वास्तव में कॉन्फ्रेंस मार्च में होनी थी, उस कैंपस में होनी थी, उसमें माननीय मंत्री जी रहते, कैलाश सत्यार्थी जी रहते, पूरी कॉन्फ्रेंस की तैयारी हो गई थी पर कहते हैं ना कि कोरोना एक्टेड एज ए स्पॉइल स्पोर्ट और उसके बाद हम नहीं कर पाए और हमें ये कॉन्फ्रेंस स्थगित करना पड़ा और जो अब किया जा रहा है। मैं उन सब कुलपतियों की भी आभारी हूँ जो इस उद्घाटन सत्र में पूरे देश के विभिन्न स्थानों से शामिल हो रहे हैं। मैं सम्मेलन में शामिल होने के लिए सभी शिक्षाविदों का स्वागत करती हूँ। माननीय मंत्री जी को बताना चाहूंगी कि एआईयू की नींव 1925 में रखी गई थी, आजादी से बहुत पहले, और आज 810 यूनिवर्सिटीज इसकी मेंबर्स हैं और एआईयू उच्च शिक्षा के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। और महामारी के दौरान हमने ऑनलाइन शिक्षा में शिक्षकों के क्षमता विकास बहुत सारे कार्य हमने किए जब ये कोरोना महामारी आई और सब यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस बंद हो गए, जैसे शिक्षकों की कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए जिससे कि ऑनलाइन टीचिंग में कैसे पढ़ाना है उसको सीख सकें उसके लिए कई वर्कशॉप्स की। आज भी हमारी वेबसाइट पे एक सेल्फ पेस्ड कोर्स अवेलेबल है जो भी अगर टीचर्स करना चाहते हैं, वो फ्री कोर्स है, ऑनलाइन कोर्स है, सेल्फ पेस्ड कोर्स है कि हाउ टू डू ऑनलाइन टीचिंग, तो वो अवेलेबल है। उसके अलावा जैसे कौन कौन से प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल है ऑनलाइन टीचिंग के लिए, असेसमेंट एंड इवेल्युएशन के ऊपर, ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट के ऊपर हमने बहुत सारे वर्कशॉप्स किए। और अभी एक एआईयू सीआईआई स्मार्ट मैनेजर प्रोग्राम है जो अभी चल रहा है, करीब 6 महीने का प्रोग्राम है जो कि एक इंटर्नशिप की तरह भी काम कर सकता है और जो बच्चे हैं हमारे स्टूडेंट्स हैं उनकी रोजगार क्षमता बढ़ाता है, एम्प्लॉयबिलिटी की स्किल्स बढ़ाता है क्योंकि उनको सॉफ्ट स्किल्स देता है, तो वो भी हम कर सकते हैं। इसके अलावा हमने ये भी कोशिश की कि बच्चे जैसे बोर हो रहे हैं इस दौरान क्योंकि अपने स्टूडेंट से नहीं मिल पा रहे, टीचर से नहीं मिल पा रहे, कैंपस की लाइफ को मिस कर रहे हैं, तो हमने एक प्रोग्राम स्पेशली किया कुछ आर्टिस्टिक करो ना, जिसमें बच्चों ने अपने वीडियोस भेजे डांस के, म्यूजिक के, और करीब 576 यूनिवर्सिटीज ने 2500 वीडियो जमा किए और बहुत ही अच्छा प्रोग्राम रहा। इसके अलावा हम स्पिरिचुअल गुरु जैसे सदगुरु जी हैं, रविशंकर जी हैं, उनके लेक्चर्स भी हम यहाँ पे कराते रहते हैं। अभी अभी हमने मंत्री जी को संज्ञान में है
कि एक हमने ऑनलाइन सर्वे शुरू किया है कि ये चेक करने के लिए कि ऑनलाइन की प्रिपेयरनेस कितनी है हमारी यूनिवर्सिटीज की, कितने प्रिपेयर्ड हैं वो ऑनलाइन टीचिंग के लिए। अच्छा रिस्पांस हमारे पास आ रहा है, पर फिर भी क्योंकि 15 अगस्त बीच में आया, छुट्टी पड़ गई, तो कुछ विश्वविद्यालयों और कॉलेजेस ने हमें कहा कि डेट बढ़ा दो, तो हमने अब उसकी डेट 20 अगस्त तक बढ़ा दी है। तो मेरा यहाँ पे सभी वाइस चांसलर से अपील भी है कि अगर आपने अभी तक उस सर्वे को नहीं भरा है तो उसको भर दीजिए, जिससे कि हम उसकी रिपोर्ट सितंबर में लाना चाहते हैं। और जब सितंबर में रिपोर्ट आएगा तो हम एक बार फिर से माननीय मंत्री जी से अनुरोध करेंगे कि वो हमारी रिपोर्ट को रिलीज करें। सम्मेलन की थीम हमारी आज की है री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज। वो आज दो वजह से ज्यादा प्रासंगिक हो गया है, क्योंकि जब ये कोरोना महामारी आई तो तब हमने ये देखा कि जो हम री इमेजिन करने की बात कर रहे थे यूनिवर्सिटीज का, वो तो कुछ ज्यादा ही जल्दी री इमेजिन करने पड़ गया, क्योंकि कोरोना के बाद हमें इमीडिएटली ये लगा कि हाँ, हमें बिल्कुल बहुत सारे बदलावों की जरूरत है, हमें अपने यूनिवर्सिटीज को एक नए स्वरूप में ढालना होगा। और दूसरा जो थीम, जिसकी वजह से ये थीम रेलेवेंट हो जा रहा है, कि इस समय हमें न्यू एजुकेशन पॉलिसी मिली। न्यू एजुकेशन पॉलिसी ने विश्वविद्यालयों, शिक्षकों, छात्रों को एक इनोवेटिव पहल और उच्च शिक्षा के नए आयामों की खोज करने के कई अवसर दिए हैं। संक्षेप में मैं ये कहना चाहूँ कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति एक न्यू इंडिया के निर्माण की तरफ ले जा रही है, जो हम विश्व गुरु के सपना देखते थे। अगर हमने ये नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पूरी तरह से तन मन धन से पूरे पैशन के साथ इम्प्लीमेंट कर लिया लेटर एंड स्पिरिट में, तो मुझे विश्वास है कि हम एक न्यू इंडिया का, इंडिया को जो विश्व गुरु बनाने का सपना देख रहे थे, वो पूरा होगा। और इसीलिए मुझे यकीन है कि हमारे जो एक्सपर्ट्स इस दो दिन की कॉन्फ्रेंस में हमारे साथ जुड़े हैं, वो इस कॉन्फ्रेंस के बाद हमें एक इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रैटेजी बनाने में मदद करेंगे कि कैसे न्यू एजुकेशन पॉलिसी को इम्प्लीमेंट किया जाए, जिससे कि हमारा इंडिया फिर से विश्व गुरु बन जाए। हमने कॉन्फ्रेंस की शुरुआत की थी एक बहुत ही सारगर्भित लेक्चर, जो श्री कैलाश सत्यार्थी जी, जो नोबल पुरस्कार विजेता हैं, उन्होंने आज सुबह दिया था। बहुत ही बढ़िया बात की उन्होंने, कहा कि जब आप री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज की बात करते हैं तो इसका मतलब है कि आप री इमेजिनिंग ऑफ इंडियन फ्यूचर की बात करते हैं, री इमेजिनिंग ऑफ जो स्टूडेंट्स हैं इंडिया के उनकी बात कर रहे हैं, और री इमेजिनिंग ऑफ ए न्यू नेशन की बात कर रहे हैं। री इमेजिनिंग यूनिवर्सिटीज में ये सब कुछ इंक्लूड हो जाता है कि आपकी री इमेजिनिंग से पूरे देश को री इमेजिन कर रहे हैं, क्योंकि यूनिवर्सिटीज ही धुरी हैं हमारे देश के फ्यूचर की। तो उनका हमारा स्थापना दिवस व्याख्यान देने के लिए हम उनके लिए हर हृदय से आभारी हैं। इस दो दिवसीय सम्मेलन में हम NEP से जुड़े विभिन्न 6 विषयों पर बातचीत करेंगे, जैसे कि रिसर्च एंड इनोवेशन पे, गवर्नेंस रिफॉर्म्स पे, एम्प्लॉयबिलिटी एंड एंटरप्रेन्योरशिप पे, बेस्ट टीचिंग लर्निंग प्रोसेसेस पे, एक्सेस एंड इक्विटी पे, और एक्सेलेंस इंटरनेशनलाइजेशन एंड रैंकिंग, कि कैसे हमारी यूनिवर्सिटीज वर्ल्ड रैंकिंग पे आए। इस तरह के 6 टेक्निकल सेशंस करेंगे। इसके अलावा कल सुबह पद्म भूषण डॉक्टर के कस्तूरी रंगन जी, जो पूर्व अध्यक्ष हैं इसरो के और आर्किटेक्ट है राष्ट्रीय शिक्षा नीति के, उनका एक विशेष व्याख्यान होगा। और डॉक्टर विनय सहस्रबुद्धे जी, जो माननीय संसद सदस्य हैं राज्यसभा में और अध्यक्ष हैं ICCR के, और इस समय अध्यक्ष हैं उच्च शिक्षा पर जो पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी है उसके, वो हमारे को वैलिडिक्ट्री सेशन पे एक स्पेशल लेक्चर देंगे। इस सम्मेलन में हम एक पुस्तक जारी कर रहे हैं, जिसमें 31 प्रतिष्ठित शिक्षाविदों ने अपने लेख दिए हैं, जो कि सभी के सब री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज के टॉपिक से जुड़े हुए हैं। और मुझे ये भी बताते हुए आपको खुशी होगी कि इस पुस्तक का जो फॉरवर्ड है वो खुद माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी ने दिया है, जो उनकी शिक्षा के प्रति लगाव एवं प्रतिबद्धता को दर्शाता है। माननीय मंत्री जी, COVID-19 के दौरान छात्रों के शैक्षणिक हितों की रक्षा करने के लिए भारतीय विश्वविद्यालयों ने जो सर्वश्रेष्ठ काम किए हैं, जो बेस्ट प्रैक्टिसेस किए हैं, उनको भी हमने एक साथ लाए हैं, उसकी एक किताब का हमने बनाई है, उस किताब का विमोचन भी आज माननीय मंत्री जी करेंगे। हमने सभी यूनिवर्सिटी से पूछा कि आपने बच्चों के हित को देखने के लिए, टू प्रोटेक्ट द इंटरेस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स, आपने जो जो भी एफर्ट्स किए हैं वो आप हमें बताइए, जिससे कि सब लोगों को पता चले कि आपने क्या क्या किया है, अगर कोई और भी उस तरह की चीजें अपनाना चाहे तो अपनाए। तो वो किताब आज माननीय मंत्री जी उसका विमोचन करेंगे। इसके अलावा माननीय मंत्री जी, आपको बताना चाहती हूँ कि AIU पोर्टल हमने बनाया है। AIU पोर्टल की शुरुआत लगभग 1 साल पहले की थी हमने, और इसकी कोशिश हमने ये की है कि AIU के कार्यों को स्पीड
एफिशिएंसी एंड ट्रांसपेरेंसी सेट हम कह रहे हैं, एआईयू को सेट करने की कोशिश कर रहे हैं, स्पीड एफिशिएंसी एंड ट्रांसपेरेंसी ये तीनों एआईयू में लाने के लिए एआईयू के पोर्टल बना रहे हैं जिसमें सारी यूनिवर्सिटीज सभी कुछ एआईयू में ऑनलाइन भेज सकेंगी, सभी प्रपोजल चाहे वो रिसर्च की हो, एकेडमिक्स की हो, स्पोर्ट्स की हो, यूथ अफेयर्स की हो, वो भेज पाएंगी। इक्विवेलेंस ऑफ फॉरेन डिग्रीज जो एक बहुत बड़ा इशू रहता है बच्चों के लिए, जो स्पेशली जो भारतीय बच्चे विदेशों से पढ़ के आते हैं, तो वो डिग्री अभी तक हम मैनुअल तरीके से जांचते थे, अब हमने ये किया है कि सारे बच्चे मैनुअली अप्लाई कंप्यूटर से ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, ऑनलाइन ही उसकी जांच की जाएगी कि वो ठीक है कि नहीं, और उनको ऑनलाइन ही सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा जो वो खुद डाउनलोड कर सकते हैं अपने कंप्यूटर से, उनको एआईयू आने की कोई जरूरत नहीं होगी। इसके अलावा अपने यूनिवर्सिटीज को वैल्यू एडिड सर्विसेज देने के लिए हमने कुछ पोर्टल्स इसमें डाले हैं जिनका शुभारंभ आज मंत्री जी के करकमलों द्वारा होगा। उसमें है एआईयू एडमिशन पोर्टल। एआईयू एडमिशन पोर्टल में हमारी यूनिवर्सिटीज जो जो भी एकेडमिक प्रोग्राम्स करती हैं वो सारी उस पोर्टल में डल रही हैं, काफी 80% तक डल गए हैं, थोड़े से और डल रहे हैं। तो इससे फायदा ये होगा कि जो स्टूडेंट्स कोई भी प्रोग्राम ज्वाइन करना चाहते हैं और उनको एक जगह पे पता नहीं चलता कि कौन सा प्रोग्राम कौन कौन सी यूनिवर्सिटी कर रही है, तो अगर मान लो उनको एमएससी फिजिक्स करना है तो वो एमएससी फिजिक्स अगर एआईयू के पोर्टल में डालेंगे तो उनके पास पूरी लिस्ट आ जाएगी कि हमारे देश की कौन कौन सी यूनिवर्सिटी एमएससी फिजिक्स कर रही है, और उनका सबका वेबसाइट एड्रेस आ जाएगा जिससे कि वो बच्चा आसानी से वहां चला जाएगा। मैं देखती हूँ कि बहुत सारे बच्चे भटकते रहते हैं कि हमें यही नहीं पता चलता कि कौन कौन सी यूनिवर्सिटी क्या क्या कर रही है, अनलेस वो हर एक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर जाके देखें। तो ये हमने सुविधा के लिए किया है। और इसी तरह से एक एआईयू जॉब पोर्टल भी बना रहे हैं, उसमें सारी यूनिवर्सिटीज अपनी वैकेंसीज जो टीचर्स की या नॉन टीचिंग स्टाफ की हैं वो उसमें डालेंगी, और जब वो वैकेंसीज डाल देंगी तो जैसे अगर मुझे कोई नौकरी चाहिए और मैं डालूंगी कि मुझे लेक्चरर बनना है से हिस्ट्री में, तो वो आ जाएगा कि इस समय लेक्चरर ऑफ हिस्ट्री की किस किस यूनिवर्सिटी में वैकेंसीज है और आप कहाँ अप्लाई कर सकते हैं और क्या उसकी लास्ट डेट है। एक तीसरा और अंतिम पोर्टल जो इसमें हम अभी बना रहे हैं वो है एआईयू कोलैबोरेशन पोर्टल। कि एआईयू कोलैबोरेशन जैसे बहुत बार ऐसा होता है कि अगर बाहर की यूनिवर्सिटीज या अपने देश की यूनिवर्सिटीज ने भी किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट पे कोलैबोरेट करना है तो उनको ये नहीं पता चलता कि हमारे देश की कौन सी यूनिवर्सिटी उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट में अच्छी है, तो हम सब यूनिवर्सिटीज के जो बेस्ट डिपार्टमेंट्स हैं उनको अपने पोर्टल पे रखेंगे, और अगर मान लो कोई यूनिवर्सिटी से क्वांटम फिजिक्स में कोलैबोरेट करना चाहती है तो जब वो क्वांटम फिजिक्स लिखेंगे तो उसमें लिस्ट आ जाएगी उन यूनिवर्सिटीज की जो क्वांटम फिजिक्स में अच्छा काम कर रहे हैं, फिर वो चूज कर सकते हैं कि उसमें से किसके साथ कोलैबोरेशन करना है। तो इस तरह की हम कोशिश कर रहे हैं कि अपने जो वाइस चांसलर्स हैं, जो अपनी यूनिवर्सिटीज हैं, उनको ज्यादा से ज्यादा सुविधाएं दें एआईयू के माध्यम से, और जो हमारे बच्चे हैं जो प्राइमरी स्टेक होल्डर्स हैं उनको बहुत आसानी रहे जिससे कि वो एडमिशन के बारे में इन सब के बारे में जान पाए। तो मेरा माननीय मंत्री जी से एक और अनुरोध ये रहेगा कि मंत्री जी आप बच्चों, क्योंकि हमारी पहुंच बच्चों तक उतनी नहीं है जितनी आपकी, आपके ट्विटर हैंडल में मिलियंस ऑफ फॉलोअर्स हैं, अगर आप हमारे एआईयू पोर्टल के बारे में बच्चों को बता पाएंगे तो ये उनके लिए काफी अच्छा हो जाएगा। तो और अंत में मैं सभी सेशन चेयर्स और स्पीकर से ये भी अपील करूंगी कि अगर हम इन दो दिनों के सम्मेलन के आधार पर एनईपी की नेशनल इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रैटेजी और इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रैटेजी में भी अगर हम इस तरह से कर पाएं कि इम्प्लीमेंटेशन के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट के पार्ट पे क्या क्या एक्शन पॉइंट्स हैं, स्टेट गवर्नमेंट्स के पॉइंट पे क्या क्या एक्शन पॉइंट्स हैं, वाइस चांसलर्स मतलब यूनिवर्सिटीज के पार्ट पे क्या क्या एक्शन पॉइंट्स हैं, टीचर्स के पार्ट पे क्या क्या एक्शन पॉइंट्स हैं, कॉलेजेस के लिए क्या है और स्टूडेंट्स के लिए क्या है, अगर ये अलग अलग से हम एक्शन पॉइंट्स बना के एक इम्प्लीमेंटेशन स्ट्रैटेजी बना पाएं तो इससे पूरे देश को फायदा होगा, और हम इस पॉलिसी और ये सारी जो रिपोर्ट है इसको साझा करेंगे एमएचआरडी के साथ, यूजीसी के साथ, एआईसीटी के साथ। तो मैं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हुए रीइमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज विषय पर एआईयू के राष्ट्रीय सम्मेलन में आप सबका स्वागत करती हूँ, और एक बार फिर से माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी का आभार व्यक्त करती हूँ। धन्यवाद, नमस्कार। थैंक यू सो मच मैम, और इसके लिए आपका धन्यवाद कि आपने बहुत ही विस्तार से एआईयू के बारे में और इस कॉन्फ्रेंस के बारे में हम सबको बताया। और जैसा कि आपने कहा कि कॉन्फ्रेंस की थीम री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज, ये बहुत ही प्रासंगिक और बहुत ही महत्वपूर्ण थीम है, स्पेशली जिस दौर से हम अभी गुजर रहे हैं इन द प्रेजेंट टाइम्स ऑफ कोविड-19 पेंडेमिक। ये बहुत जरूरी है कि इस थीम पर हम चर्चा करें और सोचें कि हमारा फ्यूचर प्लान ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए। साथ ही हम ये रियलाइज करते हैं कि हमें और हमारी यूनिवर्सिटीज को फ्यूचर रेडी होने की आवश्यकता है, और इस संदर्भ में, इस कॉन्टेक्स्ट में इस कॉन्फ्रेंस की थीम बहुत ही रेलेवेंट है। थैंक यू सो मच वंस अगेन।
And now it's an honor to have with us this afternoon Professor Anil Sahasrabuddhe. He's the chairman of All India Council for Technical Education. Professor Anil has memberships of professional bodies, societies, and committees, such as he's a life member of Acoustical Society of India, life member Indian Society for Technical Education. He has served as chairman of ISTE, Marist Itanagar chapter. He is a fellow of Institution of Engineers, member ASME, fellow of Institution of Engineering and Technology. Sir, we are honored to have you here. I request you to address the session and give your valuable remarks to us. May I request Professor Anil Sahasrabuddhe to address the session? Sir, please unmute yourself. Your mic is on mute. Kindly unmute your mic. Sir, please unmute your mic. Sir, the mic is off. Mera hai. सुनाई नहीं दे रहा है इसका चलो वीडियो कर साउंड प्रोफेसर सहस्त्रबुद्धे प्लीज अनम्यूट योर माइक आपका माइक ऑफ है काइंडली अनम्यूट योर माइक सर माइक प्लीज अनम्यूट द माइक All right. I think there is a technical glitch here. It will take some time to unmute. So meanwhile, we can move ahead. And I would request Professor K.K. Agrawal. He is with us today for the inaugural session. So meanwhile, I would request Professor K.K. Agrawal to give his valuable remarks. I take this honor and privilege to introduce him. He is presently serving as the chairman, National Board of Accreditation. Professor Agrawal has served as the founder vice chancellor of GGS Indraprastha University, Delhi, for a period of 10 years. He has been president of IETE, President Computer Society of India, and also president Southeast Asia Regional Computer Confederation. He was conferred Lifetime Achievement Award by IETE, as also by Computer Society of India. He was also honored by Reliability Society of IEEE USA. सर आपका बहुत बहुत स्वागत है एंड आई रिक्वेस्ट यू टू एड्रेस द सेशन थैंक यू अपराजिता फॉर नाइस वर्ड्स आदरणीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी प्रोफेसर डीपी सिंह चेयरमैन यूजीसी प्रोफेसर अनिल सहस्रबुद्धे चेयरमैन एआईसीटीई द होस्ट यूनिवर्सिटीज वाइस चांसलर Most dynamic Vice Chancellor, Professor Ranbir Singh, Professor Tej Pratap, President of Association of Indian Universities, Dr. Pankaj Mittal, Secretary General of Association of Indian Universities, Professor Bajpai, Register of Host University, और सभी साथी कुलपति जो इस सम्मेलन में आज मौजूद हैं मैं सबसे पहले AIU का धन्यवाद करता हूँ कि उन्होंने मुझे इस अवसर पर आपके बीच में आने का और कुछ शब्द कहने का अवसर दिया माननीय शिक्षा मंत्री जी एक साल के अंदर शिक्षा में जो परिवर्तन लाने में सफल हुए हैं वो हम सबके लिए गर्व की बात है जैसे कि डॉक्टर पंकज मित्तल ने कहा कि 34 साल के बाद देश को एक शिक्षा नीति मिली और मैं दो मिनट उसकी बात करूंगा सिर्फ शिक्षा नीति नहीं मिली उस नीति में बहुत कुछ मिला और शायद देश के इतिहास में और शायद किसी भी देश के इतिहास में पहली बार हुआ होगा कि देश के प्रधानमंत्री शिक्षा नीति के ऊपर इतना विस्तार से देश के लोगों से बात करते हैं इससे ये जाहिर होता है कि देश ये बिल्कुल समझ गया है जान गया है कि यदि हमने भारत में परिवर्तन लाना है तो वो परिवर्तन शिक्षा के माध्यम से ही होगा और इस बात की बहुत सुदृढ़ इंडिकेशन माननीय शिक्षा मंत्री जी से और प्रधानमंत्री जी से मिल रही है जैसा कि कहा गया कि ये पहली बार है कि एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज का वार्षिक सम्मेलन ऑनलाइन करना पड़ रहा है और
शायद ये भारत के सोच की परिकल्पना थी कि हमने रीइमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज कोविड से बहुत पहले टाइटल डिसाइड कर लिया था, तो कोविड तो बहुत बाद में आया लेकिन ये टाइटल रीइमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज अब बहुत पहले डिसाइड हो गया था। जैसा कि हमारी संस्कृति में कहते हैं कि कुछ विद्वानों को बहुत पहले पता चल जाता है कि आने वाली घटनाएं क्या होने वाली हैं, तो शायद कहीं सिक्स्थ सेंस इस देश में थी कि हमें रीइमेजिनिंग की इस समय बहुत सख्त जरूरत होगी। तो मैं बधाई देता हूँ AIU को इस टॉपिक के लिए और इस सुंदर ऑर्गेनाइजेशन के लिए। ये पहली बार वर्चुअल मोड में हो रहा है और मैं आशा करता हूँ कि दोबारा हमें ना करना पड़े वर्चुअल मोड में, क्योंकि फेस टू फेस मोड में एक अपना महत्व है चीज़ों का। ऑनलाइन में बहुत कुछ ठीक हो रहा है, आज उसकी डिबेट पे नहीं जाएंगे, लेकिन फेस टू फेस एक इंटरेक्शंस का अपना महत्व है जो ये करेंगे। शिक्षा नीति 34 साल के बाद आई, ये देश के लिए अपने आप में एक गर्व की बात है और इसलिए इसमें इतने मूलभूत परिवर्तन इंडिकेट किए गए हैं। उसका एक कारण तो ये है कि 34 साल के बाद शिक्षा नीति आई और परिवर्तन इतनी तेजी से हो रहे थे कि 34 साल के परिवर्तनों को एक नीति में लाना अपने आप में ही एक बहुत बड़ा चैलेंज था। रे कुर्जवेल एक फ्यूचरिस्टिक प्रिडिक्शनिस्ट साइंटिस्ट हैं, गूगल में काम करते हैं, उन्होंने ये लिखा था कि 20वीं शताब्दी में इतना ज्ञान में बढ़ोतरी हुई जितना सारे इतिहास में नहीं हुई थी और फिर 21वीं शताब्दी के पहले दशक में इतना हुआ जितना 20वीं शताब्दी में नहीं हुआ। तो ये इंडिकेट करता है कि किस तेजी से नॉलेज बढ़ रहा है और मेरा अपना पक्का विश्वास है कि इस तीसरे दशक में, जिसे मेरे एक साथी हमेशा 3-2-1 के नाम से कहते हैं, थर्ड डिकेड ऑफ 21st सेंचुरी, वो ये कहते हैं कि ये डिकेड में इतना काम होगा, इतना नॉलेज बढ़ेगा कि मुझे शायद ऐसा लगता है कि शिक्षा मंत्री जी को एक शिक्षा नीति 10 साल के बाद दोबारा लानी पड़ेगी, क्योंकि ये तेजी से, इतनी तेजी से परिवर्तन होगा कि हमें उसे समाहित करने के लिए करना पड़ेगा। मेरे साथी वाइस चांसलर्स बहुत से विद्यमान हैं यहाँ और अल्टीमेटली इस शिक्षा नीति को इम्प्लीमेंट करना उनके कंधों पर आता है। देश ने रियलाइज कर लिया कि शिक्षा में अब मेडिसिन से काम नहीं चलेगा, सर्जरी की जरूरत है और बहुत से सर्जिकल ऑपरेशंस इस शिक्षा नीति में इंडिकेट कर दिए गए हैं। और यहाँ विद्यमान कुलपतियों से मेरी ये अपील है, आप सबको उस सर्जरी को एक्सेप्ट करना होगा और कुछ लोगों को तो सर्जन बनना भी पड़ेगा। जब तक आप लोग सर्जन नहीं बनेंगे, हमारी शिक्षा नीति उस चीज़ों को इम्प्लीमेंट नहीं कर पाएगी जो इसमें बहुत गहराई से निहित है। एक बहुत बड़ा चैलेंज था कि हमें वर्ल्ड के चेंजेस के साथ साथ भारतीय संस्कृति, भारतीय मूल्यों को, भारतीय भाषाओं का, भारतीय ट्रेडिशंस का भी ग्राउंड पे लाना है, जिससे छात्र विमुख होते जा रहे हैं। हमारी ये धारणा बन गई है कि युवा पीढ़ी शायद इन चीज़ों में विश्वास नहीं करती, लेकिन मैंने जब भी युवा पीढ़ी से इंटरेक्ट किया है, मेरे ख्याल से हम उनको प्रॉपर अवसर नहीं दे रहे, वो विश्वास करते हैं अपने देश की संस्कृति में, अपने देश की ट्रेडिशन में, देश की कल्चर में। और ये हमारे नहीं, इवन वर्ल्ड में भी ट्रेंड चल रहा है। मैंने एक अमेरिका का सर्वे पढ़ा था जिसमें लिखा था कि यदि कोई ऑर्गेनाइजेशन एथिकली काम कर रहा है तो छात्र विद्यार्थी वहां 15% कम सैलरी पे भी काम करने को तैयार है। ये अमेरिका जैसे मटेरियलिस्टिक कंट्री का एनालिसिस है, तो भारत में तो पता नहीं क्या क्या निकलेगा जितनी यहाँ मूल्यों की वैल्यू है। तो युवा पीढ़ी वैल्यूज करती है मूल्यों को, हमें उनको रास्ता इस तरफ देना पड़ेगा। प्रेजेंट गवर्नमेंट जो है ये कमिटेड है कि हमें इसमें समन्वय बिठाना है, हमें आसमान को छूना है पर जमीन को छोड़ना नहीं है, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। सिर्फ आसमान को छूना तो शायद इतना बड़ा चैलेंज नहीं था, लेकिन जमीन पर रहकर आसमान को छूना, इस शिक्षा नीति ने उसको अपनाया है और बहुत बखूबी से अपनाया है। मुझे याद है एक एजुकेशनिस्ट ने आज से शायद 20-25 साल पहले लिखा था कि भारत उस समय शिखर पर पहुंचेगा जब ये स्पेस मिशंस पर भी उतना ही ध्यान देगा जितना बुलेट कार्ट के इम्प्रूवमेंट पर ध्यान देगा।
क्योंकि हमारे देश का किसान उतना ही इम्पोर्टेंट रहेगा जितना कि स्पेस साइंटिस्ट रहेंगे, और हमें दोनों तरफ ध्यान देना पड़ेगा। मैं बहुत खुश हुआ जब आर्टिकल्स बहुत पढ़ता था कि यूएसए में ऑटोनोमस कार्स आएंगी, शायद भारत में भी आएंगी, लेकिन हमारे बेंगलोर में स्कूल ड्रॉप आउट्स ने ऑटोनोमस ट्रैक्टर का आविष्कार किया और वो ट्रैक्टर खेतों में काम कर रहा है और खेतों में खुदाई का काम कर रहा है, खेतों से माल आगे ले जा रहा है। तो ऑटोनोमस कार्स अमेरिका बनाता रहे, ऑटोनोमस ट्रैक्टर यदि हम बनाएंगे तो शायद हम अमेरिका से भी ज्यादा सारे विश्व की सेवा कर पाएंगे। और ये चीजें इस शिक्षा नीति में बहुत गूढ़ तरीके से हैं, इम्प्लीमेंटेशन की तरफ हमें आगे जाना है। और एक हर देश की एक यूएसपी होती है जिसके बल पर वो आगे बढ़ता है, तो भारत की यूएसपी हमेशा साइंस और स्पिरिचुअलिटी का एक कॉम्बिनेशन रहा है, साइंस और स्पिरिचुअलिटी का समन्वय रहा है। मुझे याद है 21 साल पहले मैंने यूनेस्को के प्लेटफॉर्म पे एक लेक्चर दिया था और मैंने ये कहा था सबसे आगे वो देश बढ़ेगा जिसमें विज्ञान और स्पिरिचुअलिटी की गुना सबसे ज़्यादा होगी। और अंत मैंने ये किया था कि यदि साइंस प्लस स्पिरिचुअलिटी सर्वोदय है तो साइंस माइनस स्पिरिचुअलिटी सर्वनाश भी है। ये हमें सोच के चलना पड़ेगा कि कहीं हम गलती से सर्वनाश की तरफ न चल दें, ये शिक्षा नीति में निहित है, हमें आगे उसमें बढ़ना पड़ेगा। आज माननीय शिक्षा मंत्री जी ने मुझे एक्रीडिटेशन की जिम्मेवारी दी हुई है, तो क्वालिटी के बारे में एक शब्द कहना बहुत जरूरी है, जो इस शिक्षा नीति का एक बहुत फंडामेंटल स्तंभ बना हुआ है। इस शिक्षा नीति में माना गया है कि क्वालिटी के बिना एजुकेशन का कोई महत्व नहीं रहेगा और हमें क्वालिटी की तरफ बहुत तेजी से आगे बढ़ना है। और मैं कंप्यूटर साइंस का छात्र हूं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर साइंस को एक सर्विस के रूप में इस शिक्षा नीति में जो स्थान मिला है, एक सब्जेक्ट के रूप में नहीं, एक सर्विस के रूप में, यहाँ तक कि एक नेशनल टेक्नोलॉजी फोरम की परिकल्पना कर दी गई जो टेक्नोलॉजी के माध्यम से शिक्षा को कैसे आगे बढ़ाया जाएगा उस तरफ आगे चलेगा। समय कम है तो मैं एक बात कहकर खत्म करूंगा। जब मैं प्रेसिडेंट था साउथ ईस्ट एशिया रीजनल कंप्यूटर कॉन्फेडरेशन का, तो हमारा वार्षिक अधिवेशन श्रीलंका में था और राष्ट्रीय भाषण में मैंने भाषण में ये कहा था कि सारे प्रजातंत्र का एक उद्देश्य होता है कि हम इक्वालिटी की तरफ आगे बढ़ सकें, और शिक्षा नीति में हम इक्वालिटी को इक्विटी और असेस के माध्यम से आगे बढ़ रहे हैं। तो मुझे एक कोट याद आ रहा है जो मैंने उसमें कहा था कि इक्वालिटी को मैं दो भागों में देखता हूँ, ई प्लस क्वालिटी। ई मीन्स इलेक्ट्रॉनिक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और क्वालिटी मीन्स क्वालिटी। तो यदि हम डिजिटाइजेशन और क्वालिटी दोनों को जोड़ पाएंगे तभी प्रजातंत्र में इक्वालिटी की तरफ बढ़ पाएंगे। आज स्मार्टफोन 1 लाख रुपए का भी है, आज स्मार्टफोन 5,000 रुपए का भी है, ये इक्वालिटी है जिसे हम पहचान नहीं रहे, जिसे हमें आगे बढ़ाना पड़ेगा और ये शिक्षा नीति बढ़ेगी। तो मैं जो आज जहाँ बहुत से कुलपति प्रेजेंट हैं उनसे ये विश्वास ये कहूँगा कि माननीय शिक्षा मंत्री जी, प्रधानमंत्री जी, UGC, AICT ये सब पॉलिसी निर्धारित करेंगे, इम्प्लीमेंटेशन का जो काम है वो सबसे चैलेंजिंग काम है और सबसे चैलेंजिंग काम हमारे कुलपतियों का ही होगा। हम शिक्षा मंत्री जी से अनुरोध कर सकते हैं कि उनको पूरा सहयोग दें, उनको पूरा आशीर्वाद दें, लेकिन जमीन पर उनको आना पड़ेगा, अपने कंधों पर इम्प्लीमेंटेशन का भार उठाना पड़ेगा। और AIU की इस एनुअल कॉन्फ्रेंस के माध्यम से मैं ये प्रार्थना उनको करना चाहूँगा, तभी हमारा ये शिक्षा नीति का प्रयास सफल होगा। इन शब्दों के साथ मैं एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ आयोजकों का मुझे इसमें सम्मिलित करने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। थैंक यू सो वेरी मच, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और आपने एक बहुत ही यूनिक बात बताई कि आज के दौर में शिक्षा में मेडिसिन के साथ साथ ही सर्जरी की भी जरूरत है, सिर्फ दवाई से काम नहीं चलेगा, सर्जरी की भी जरूरत है। एंड नाउ वी रियलाइज दैट इन दिस न्यू वर्ल्ड ऑर्डर प्रोफेसर्स को, अकेडमिशियंस को शायद सर्जन्स भी बनना पड़े। और आपने एक और रोचक बात बताई विच पर्सनली आई रियली अप्रिशिएट, दैट a combination of quality and equality, so equality, that's a wonderful thing which you mentioned here. ye bahut hi achcha dishikon hai, and in this new world order again I would say sab kuch jab badal raha hai, and it's the time that Indian universities have to be reimagined and restructured
हमें इक्वालिटी पर ध्यान देना है, न कि सिर्फ क्वालिटी पर, न कि सिर्फ इक्वालिटी पर. तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद एक बार फिर से. थैंक यू वेरी मच. एंड नाउ प्रोफेसर अनिल सहस्त्रबुद्धे, चेयरमैन AICTE, हैज जॉइंड अस. सो I would like to introduce him once again. He has the membership of professional bodies. So, enough of it. She's already all right. Sir, all right. Well. So we look forward to listen to you, sir. Please, with your remarks. Welcome, sir. आदरणीय शिक्षा मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी और हमारे साथ जुड़े हुए डॉक्टर DP सिंह जी, प्रोफेसर KK अग्रवाल जी, डॉक्टर पंकज मित्तल, प्रोफेसर तेज प्रताप जी, डॉक्टर रणबीर सिंह जी और बाकी सारे वाइस चांसलर्स जो इससे जुड़े हुए हैं. और बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर हम चर्चा करने जा रहे हैं, री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज. बहुत महत्वपूर्ण कभी भी हो सकता है, लेकिन इस पर्टिकुलर आज का जो माहौल है उसमें तो बहुत ही महत्वपूर्ण है. क्योंकि जब से COVID-19 क्राइसिस हुई मार्च माह में, और तब से ये पूरा हमारा ढांचा जो है एक तरफ से एकदम गड़बड़ा गया, और वो एडिफाइस हैज कम डाउन जैसे लग रहा था कि क्लासेस नहीं हो रही थी, परीक्षा कैसे होगी, ये समस्याएं हमारे सामने आई. तो इन द बैकड्रॉप ऑफ दिस COVID-19 हमारी नई शिक्षा नीति आ गई, न्यू नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, जो जुलाई 29 तारीख को अनाउंस की. तो ये दोनों का जो संक्रमण है, और दोनों के साथ साथ जब हम री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज़ की बात करते हैं तो अनेक विषय हमारे सामने आते हैं. और इसमें एक 10 सीज का मैंने एक जिक्र कर रहा हूँ. तो एजुकेशन शुड इग्नाइट क्यूरियोसिटी, उत्सुकता बढ़ानी चाहिए. उसमें से हमको ऐसी यूनिवर्सिटी बनानी चाहिए कि छात्रों के मन में उत्सुकता बढ़े. देन द कल्चर ऑफ दैट लर्निंग, लाइफ लॉन्ग लर्निंग, इसको हमको डेवलप करना चाहिए. जीवन शिक्षा की शुरुआत होनी चाहिए. उसके अलावा क्रिएटिविटी, रचनात्मकता को बढ़ावा देना चाहिए. वी हैव टू क्रिएट आवर स्टूडेंट्स हू आर कंपैशनेट, संवेदनाशील बनना है. कि उसमें हम सिर्फ IQ नहीं है, लेकिन EQ और सोशल कोशेंट और इवन स्पिरिचुअल कोशेंट हम कैसे बढ़ा सके, इसके ऊपर भी ध्यान देना चाहिए. कम्युनिकेशन स्किल, तो इंडस्ट्री हमेशा बोलती है कि वी हैव टू हैव कम्युनिकेशन स्किल अमंगस्ट आवर स्टूडेंट्स, उसको बढ़ावा देना है. उसके साथ साथ सबसे महत्वपूर्ण है क्रिटिसिज्म को एक्सेप्ट करना. आलोचना जब दूसरे लोग करते हैं तो उसको साथ में संभाल के उसके ऊपर हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं, उससे भी अच्छा कर सकते हैं, उसको देखना. दैट मीन्स कंपोजर, यू नो, मेंटेनिंग दैट मानसिक संतुलन, ये बहुत महत्वपूर्ण है. और कल के नागरिक बनाना, सिटीजनशिप, और नेशनल हो या ग्लोबल सिटीजन्स जो हम बोलते हैं, उसको भी तैयार करना. इसके लिए यूनिवर्सल ह्यूमन वैल्यूज और द इंडक्शन ऑफ स्टूडेंट्स इनटू द करिकुलम, इनटू द इंस्टीट्यूशंस एंड यूनिवर्सिटीज शुड बी एसोसिएटेड विथ वैल्यूज टू बी क्रिएटेड अमंगस्ट देम. एंड देन फाइनली केयर फॉर एनवायरमेंट, अपना वातावरण को ठीक रखने के लिए क्या करना चाहिए, उसके बारे में भी हमको करना चाहिए. लेकिन कल ही हमारी वाजपेयी जी की पुण्यतिथि हुई, और उनकी कई कविताएं व्हाट्सएप में चल रही थी, और काफ़ी लोग उसके बारे में चर्चा भी कर रहे थे. तो मैंने ऐसे ही देखा कि 4 कविताएं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आज के दिन के लिए भी लागू होती है. तो है, क्या खोया क्या पाया. तो मेरे ख्याल से वो अलग विषय में था, लेकिन आज जब हम COVID-19 समय पर देखते हैं तो हमने खोया स्पोर्ट्स, कल्चरल एक्टिविटीज़, खेलकूद, नाटक, संगीत, ये हो नहीं पा रहा है, इसलिए ये हमने खोया. लेकिन क्या पाया, तो हमने ऑनलाइन एजुकेशन को पाया, इसको कैसे अच्छी तरह से चला सकते हैं, इसको पाया. और दूसरी कविता है नई दिशा, यानी आज नई जो शिक्षा नीति आई है उसको हमको नई दिशा देने वाली है, इसलिए नई दिशा. और संवेदना, जो मैंने अभी भी कहा कि अलग अलग चीज़ों में से संवेदना बहुत महत्वपूर्ण है, एम्पथी बहुत महत्वपूर्ण है, हमारे छात्रों में हम कैसे पैदा कर सकते हैं. और आखिर है, कदम मिलाकर चलना होगा, ये तो हमारी NCERT किताब में भी एक कविता है. तो सबका साथ सबका विकास जो है, वो कदम मिलाकर सबको चलना होगा. मेरे ख्याल से ये सब चीज़ें यदि हमारी यूनिवर्सिटीज़ जो री इमेजिन हम कर रहे हैं उसमें यदि आ सकती है, तो मेरे ख्याल से हमने सिर्फ हमारे देश के लिए नहीं, पूरी दुनिया के लिए एक बहुत ही अच्छा शिक्षा का एक समर्पण कर रहे हैं, ऐसा लगता है. जैसे हमारे पुराने जमाने में जो हम विश्व गुरु कहते थे, फिर एक बार हम लीडरशिप रोल को अदा कर सकते हैं, उस दिशा में जा सकते हैं. लेकिन अलग अलग जो पहलू है सब लोग चर्चा तो करेंगे, इसलिए उसमें ज़्यादा मैं जाना नहीं चाहूँगा.
लेकिन कुछ महत्वपूर्ण भाग जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी में है उसको हमको इम्प्लीमेंट करने के लिए रीइमेजिन यूनिवर्सिटीज़ को करना जरूरी है। सबसे पहले तो मल्टी डिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटी, हम पहले तो मल्टी डिसिप्लिनरी थे लेकिन धीरे धीरे सब्जेक्ट विषयक यूनिवर्सिटी शुरू हो गई, टेक्नोलॉजिकल यूनिवर्सिटी, मेडिकल यूनिवर्सिटी, लॉ यूनिवर्सिटी, तो उससे हटकर फिर एक बार मल्टी डिसिप्लिनरी यूनिवर्सिटीज़ होनी चाहिए। कुछ रिसर्च इंटेंसिव है तो कुछ टीचिंग इंटेंसिव है तो कुछ डिग्री अवार्डिंग है, तो इसको कैसे इसमें एक दूसरे के में तारतम्य होना चाहिए, एक दूसरे से उनकी कोलैबोरेशन कैसी होनी चाहिए, क्योंकि कई बार टीचिंग इंटेंसिव यूनिवर्सिटी को रिसर्च यूनिवर्सिटी बनना हो सकता है, या दूसरे सिर्फ डिग्री अवार्डिंग इंस्टीट्यूट न रहते हुए मुझे भी रिसर्च इंटेंसिव होना है, तो इनका कैसे रोल होगा इसको भी सोचना होगा। देन फ्लेक्सिबिलिटी के बारे में लिखा है, तो उसमें मल्टीपल एग्जिट मल्टीपल एंट्री ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि छात्रों को कई बार घर में समस्याएं होने के वजह से, व्हेन देयर आर सम प्रॉब्लम्स इन द फैमिली, आइदर इकोनॉमिक कंडीशन सडनली कोलैप्सेस, सम डेथ ऑकर्स इन द फैमिली, तो शिक्षा अधूरी रह के वो बाहर जाता है, तो उसको कुछ ना कुछ हाथ में मिलेगा, सर्टिफिकेट मिलेगा, डिप्लोमा मिलेगा, ये बहुत महत्वपूर्ण है। और जब थोड़ा सेटलमेंट हो जाएगा तो वापस आने के लिए भी उसको सुविधा होनी चाहिए, तो री एंट्री इज ऑल्सो अलाउड, एंट्री री एंट्री, हम जो स्पेस व्हीकल्स भेजते हैं उसको री एंट्री व्हीकल कहते हैं, तो वैसे ही एजुकेशन में भी हमारे सैटेलाइट जैसे ही री एंट्री होनी चाहिए, उसका भी जिक्र इसमें किया गया है। बैंकिंग ऑफ क्रेडिट्स, इसके लिए कुछ समस्या आएंगी, जो डेफिनेशन ऑफ क्रेडिट अलग अलग यूनिवर्सिटी में अलग अलग है, अलग अलग IIT में ही अलग अलग है, तो उसको कैसे यूनिफॉर्म बनाया जाए। ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो को 50% के ऊपर ले जाना है तो ऑनलाइन एजुकेशन या ऑनलाइन डिग्रीज का कितना सहारा ले सकते हैं, क्योंकि हमको ब्रिक एंड मॉर्टर यूनिवर्सिटी को भी रखना पड़ेगा, तो ये दोनों का तारतम्य कैसे होगा इसके बारे में भी सोचना पड़ेगा। लॉट ऑफ इनोवेशन इज रिक्वायर्ड, और हमने ऑलरेडी ऑनलाइन इनडायरेक्टली स्वयं के माध्यम से 20% अलाउ किया था, उसको बढ़ाकर 40% क्रेडिट्स भी ले रहे। देन लोग बहुत बार कहते हैं कि लेबोरेटरी का क्या होगा, तो लेबोरेटरी भी वर्चुअल लेबोरेटरी के माध्यम से हो सकती है, काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता नहीं है, लेकिन वर्चुअल लेबोरेटरी समटाइम्स इज बेटर देन द नॉर्मल लेबोरेटरी, बिकॉज वहाँ काफ़ी आपके हाथ में फैसिलिटीज ऐसी होती है कि आप चेंज ऑफ पैरामीटर्स आसानी से कर सकते हो स्टडी करने के लिए। देन इंटर्नशिप बहुत महत्वपूर्ण है समाज के लिए, रिसर्च कैसे कर सकते हैं, लिंकिंग ऑफ स्किल्स, वोकेशनल एजुकेशन, टीचर एजुकेशन एंड प्रोफेशनल एजुकेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है, और ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी, आई थिंक दीज आर ऑल एब्सोल्यूट वैल्यूज, एंड देन रेगुलेटरी फ्रेमवर्क इज लाइकली टू चेंज इनटू ए सिंगल रेगुलेटरी बॉडी, ग्रेडेड ऑटोनॉमी है, ये सब चीज़ें तो अलग अलग लोग तो करेंगे, लेकिन मैं शिक्षक के लिए तैयारी जो करनी है उसके लिए AICT ने जो किया है, आज ही कुछ हमने लॉन्च किया है उसके बारे में मैं बताना जरूर चाहूँगा, क्योंकि आज हमने 475 पूरे साल भर में फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम करने के लिए हमने शुरू किया है आज, और आज 7 प्रोग्राम शुरू हो गए। 21 सितंबर को एक ही दिन में 65 दिन के फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम, और ये सारे प्रोग्राम जो है दे आर इन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, IoT, मशीन लर्निंग, डीप लर्निंग, रोबोटिक्स, 3D प्रिंटिंग, ब्लॉकचेन, उसमें क्वांटम कंप्यूटिंग, डेटा साइंस एंड डेटा साइबर सिक्योरिटी, ये सब चीज़ है। तो जो जो इमर्जिंग एरियाज है उसमें करिकुलम में तो ला सकते हैं, लेकिन उसको छात्रों को पढ़ाने के पहले टीचर को आना पड़ेगा, तो इसलिए टीचर का फैकल्टी सर्टिफिकेशन प्रोग्राम एंड फैकल्टी डेवलपमेंट प्रोग्राम बहुत बड़े पैमाने पर कोविड में भी हमने चालू रखा है, और 18,000 फैकल्टी को इस सिलसिले में हमने ट्रेन किया। तो मेरे ख्याल से आगे यूनिवर्सिटीज़ को ये सारे रोल को अदा करना पड़ेगा, उसके लिए तैयारी करनी पड़ेगी, उसके लिए चर्चा करनी पड़ेगी, लोगों को मोटिवेट इंस्पायर करना पड़ेगा। तो यदि लीडरशिप ये कर सकती है तो उसके नीचे जो डीन्स है, देन HODs है, देन फैकल्टी है, इनको भी पूरी की पूरी ऊर्जा मिलेगी, और ऐसी ऊर्जा हमारे प्रधानमंत्री जी से मिलती है, रमेश पोखरियाल निशंक जी से मिलती है, तो इसको लेते हुए हम आगे बढ़ेंगे और सही में हम एक अच्छी रीइमेजिन्ड इंडियन यूनिवर्सिटी सिस्टम को तैयार कर सकेंगे। नमस्कार सर, थैंक यू सो वेरी मच। आपने बहुत अच्छी बात कही, और एक चीज आपने बहुत ही रोचक कही, आपने जो अभी वाजपेयी जी की पंक्तियां आपने पढ़ी, क्या खोया क्या पाया, सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि हम एक सकारात्मक दृष्टिकोण रखें, और जो भी हमने पाया है इन द टाइम्स ऑफ COVID-19 पैंडेमिक उसको लेकर हम आगे बढ़ें, फ्यूचर में बढ़ें, अपनी दिशा निर्धारित करें,
और आप सभी जो आज यहाँ पे मौजूद हैं माननीय मंत्री जी एंड ऑल ऑफ यू आर प्रेजेंट टुडे इन दिस इनॉग्रल सेशन, आप सब हमें यंग प्रोफेसर्स को, स्टूडेंट्स को, एकेडमिशियंस को मार्गदर्शन दे. सो थैंक यू फॉर योर प्रॉमिसिंग वर्ड्स एंड इंस्पिरेशनल वर्ड्स. थैंक यू वेरी मच. And now, amongst the luminaries who are present this afternoon, we also have with us Professor Dhirendra Pal Singh. He's the chairman of UGC. Professor DP Singh has about 34 years of professional experience in different aspects of educational planning and administration, institution building, teaching and training, research and development, international cooperation in various capacities in different institutions, including Director NAC, UGC, and Vice Chancellor of 3 universities. Professor Singh has contributed substantially in the fields of environmental science, vocational education, and value education through various academic assignments, including several publications in different forms. I invite Professor DP Singh to address us. Sir, aapka bahut bahut swagat hai. Mananiya Shiksha Mantri, Adarani Dr. Ramesh Pokhriyal Ji Nishank, AIUK President Professor Tej Pratap Ji, AIU ki Secretary General Dr. Pankaj Mittal Ji, NLUK President, NLUK Vice Chancellor, respected Dr. Ranbir Singh Ji, Hamare AICT ke Chairman Professor Anil Sastpude Ji, NBA ke Chairman Professor KK Agrawal Ji, InfilmNet ke Director डॉक्टर जे पी सिंह जुरेल, यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार मेरे फॉर्मर कुलीग प्रोफेसर जी एस वाजपेयी, और जो बहुत अच्छा संचालन कर रहे हैं डॉक्टर अपराजिता भट्ट, सभी हमारे साथी कुलपतिगण, शिक्षाविद, आप सभी को मैं विनम्र प्रणाम करता हूं. यूजीसी की ओर से आपका स्वागत और अभिनंदन करता हूँ. मैं एआई को उनके स्थापना दिवस के अवसर पर हार्दिक बधाई देता हूं और भविष्य के लिए शुभकामनाएं भी देता हूं. मैं एआईयू को साधुवाद भी देता हूं कि आज जो एआईयू फाउंडेशन डे लेक्चर आपने कराया है और उसके लिए लब्ध प्रतिष्ठित देश के गौरव नोबल शांति पुरस्कार विजेता श्रद्धेय कैलाश सत्यार्थी जी को आमंत्रित किया और उन्होंने हम सभी का मार्गदर्शन किया. अभी हमारे पूर्व वक्ताओं ने चर्चा की है और जो री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज जो विषय है, ये 2 दिवसीय एनुअल नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑफ वाइस चांसलर्स का, उसके बारे में अलग अलग तरीके से विचार रखे हैं. और जैसा बताया गया है कि हालांकि ये मार्च में प्रस्तावित थी एनुअल कॉन्फ्रेंस और उसी की तैयारियां हो रही थी, लेकिन नियति को कुछ और मंजूर था और हमने देखा है कि जब नियति या सुपर पावर कुछ भी नाम उसको दें, उसके आगे हम किस तरह से अपने आप को किंकर्तव्य विभूण पाते हैं और अपनी दशा और दिशाएं हमें बदलनी पड़ती हैं. वही इस COVID-19 के परिप्रेक्ष्य में हुआ है. जिन विषयों पर चर्चा की गई है, मुझे लगता है कि उनको मैं दोहराना नहीं चाहूँगा. आदरणीय के अग्रवाल साहब ने, पंकज मित्तल जी ने, अनिल सस्पुत्री जी ने और आदरणीय बहुत ही वरिष्ठ हमारे कुलपति डॉक्टर रणवीर सिंह जी ने अलग अलग विषयों पर न्यू एजुकेशन पॉलिसी के संदर्भ में चर्चा की है. हम माननीय मंत्री जी को, जिन्होंने कि इसमें बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, देश की अगुवाई की है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति के बारे में उनके श्रीमुख से सीधे सुनना चाहेंगे, लेकिन कुछ बातें मैं अपनी तरफ से इस अवसर पर जोड़ना चाहूँगा. कहा गया है कि नहीं ज्ञानेन सदृशम पवित्र में है विद्यते, ज्ञान के समान कुछ भी पवित्र नहीं है. और नॉलेज इज क्रिटिकल फैक्टर इन accomplishing any task with excellence. जब हम reimagining Indian universities की हम बात करते हैं, तो स्वाभाविक रूप से जो परिदृश्य है, जो परिपेक्ष है, जो context है,
वह सीधे सीधे राष्ट्रीय शिक्षा नीति से जुड़ जाता है। और मुझे तो लगता है कि बहुत अच्छे समय पर, हालांकि हम एक वैश्विक महामारी के दौर से गुजर रहे हैं, लेकिन ऐसे ही जब मानव मस्तिष्क को चुनौतियां मिलती हैं तो मानव मस्तिष्क कुछ नया सृजन करता है। और जब इस तरह के ज्ञान के अंकुर जब प्रस्फुटित होते हैं तो नए वृक्ष जन्म लेते हैं। उसी तरह से ये प्रकृति का श्रृंगार जिस तरह से अंकुरित बीज के माध्यम से होता है, वैसे ही मानव मस्तिष्क के माध्यम से ये ज्ञान का श्रृंगार होने की दिशा में हम आगे बढ़े हैं। और देश के अब शिक्षाविद, देश के विश्वविद्यालय, देश के महाविद्यालय सभी अब राष्ट्रीय शिक्षा नीति पर चर्चा कर रहे हैं। स्वयं माननीय प्रधानमंत्री जी ने अभी 7 अगस्त को जो एक कॉन्क्लेव UGC MHRD के द्वारा कराया गया था, उसमें अपना इनॉग्रल एड्रेस देकर के हमारा मार्गदर्शन किया है। हमारे माननीय शिक्षा मंत्री जी, मुझे लगता है शायद ही कोई दिन ऐसा जाता होगा जिस दिन वो किसी न किसी विषय पर संवाद न करते हों, चाहे वो विद्यार्थियों से संवाद हो, शिक्षकों से सीधे संवाद हो, महाविद्यालयों के प्राचार्यों से संवाद हो, माननीय कुलपतियों से संवाद हो, अभिभावकों से संवाद हो। तो ये दर्शाता है कि COVID-19 के दौरान भी किस तरह से हमारे माननीय मंत्री जी की अगुवाई में, उनके द्वारा और मंत्रालय के अधीन जितनी भी संस्था हैं उनके द्वारा कितनी सक्रियता से कार्य किया गया है। जब हम री इमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज की हम बात करते हैं तो मुझे लगता है कुछ बातें हैं जो कि मूलभूत हैं और जो हमेशा शाश्वत रहती हैं, और इसलिए उनको मुझे लगता है री इन्फोर्स करने की आवश्यकता है, उन्हें और अधिक स्ट्रेंथन करने की आवश्यकता है, उन्हें और अधिक प्रमोट करने की आवश्यकता है। और जिसमें कि एक बहुत बड़ा उद्देश्य जो शिक्षा का है, टू डेवलप गुड ह्यूमन बीइंग्स, टू डेवलप रिस्पॉन्सिबल इंडियन सिटीजन्स, टू डेवलप वैल्यू बेस्ड यूथ, टू डेवलप नेशन बिल्डर्स। तो ये जो प्रमुख बातें हैं ये शाश्वत हैं किसी भी शिक्षा व्यवस्था के साथ में, किसी भी शिक्षा नीति के साथ में, कोई भी शिक्षा नीति इनसे अलग नहीं हो सकती। उसके परिप्रेक्ष्य में देखते मुझे लगता है कि ये जब ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति देखते हैं तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति में हमें अपना प्राचीन भारत दिखाई देता है, हमें अपना अतीत दिखाई देता है, गौरवशाली अतीत दिखाई देता है, हमें वह सब सांस्कृतिक विरासत की झलक इस राष्ट्रीय शिक्षा नीति में मिलती है जो कि हमारे विद्यार्थियों को पता होना चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ यह शिक्षा नीति हमें मार्गदर्शन देती है नए भारत के निर्माण के लिए, आत्म भारत के निर्माण के लिए, और न केवल नया भारत बल्कि ऐसा भारत जो विश्व को नेतृत्व प्रदान कर सके और अपनी शिक्षा व्यवस्था के माध्यम से, शिक्षा व्यवस्था के माध्यम से जो हमारे 1000 के करीब विश्वविद्यालय हैं, 45,000 के करीब जो हमारे महाविद्यालय हैं, हमारे इतने इंस्टीट्यूशंस ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस हैं, सब मिलकर के सामूहिक रूप से, कलेक्टिवली थ्रू कलेक्टिव विजडम, हम पूरे विश्व की अगुवाई कर सके। और इसलिए इस शिक्षा नीति में विशेष रूप से जो मैं चर्चा करना चाहूंगा वो ये कि कहा गया है कि विश्व मानव हम तैयार करें, डेवलप ग्लोबल सिटीजन्स, नॉट ओनली रिस्पॉन्सिबल इंडियन सिटीजन्स बट ऑल्सो टू डेवलप ग्लोबल सिटीजन्स। लेकिन माननीय प्रधानमंत्री जी ने 7 अगस्त को बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें हम लोगों के साथ शेयर की, और उसमें से एक महत्वपूर्ण बात यह थी कि हम विश्व मानव तो बनाएं लेकिन अपनी जड़ों से जुड़े रहें। और जब जड़ों से जुड़ने की बात आती है तो हमें अपना परिदृश्य, हमें अपना परिवेश, हमें अपनी सांस्कृतिक विरासत, हमें अपनी परंपराएं, हमें अपनी भाषाएं, भारतीय भाषाएं, इनके माध्यम से हम अपनी जड़ों से जुड़ते हैं, उसका भी ख्याल रखें, उसके साथ साथ हम विश्व मानव बनने की कोशिश करें।
एक और उन्होंने बात बहुत महत्वपूर्ण की, वह है अतीत और आधुनिकता दोनों को साथ लेकर के चलें। इसलिए वाट एवर इज गुड, वाट एवर हैज बीन द बेस्ट इन अवर एंशियंट विजडम, इन ट्रेडिशनल विजडम, इन इंडिजिनियस नॉलेज, उसको भी हमें न केवल समझना चाहिए, बताना चाहिए अपने विद्यार्थियों को, बल्कि उसको आगे और बढ़ाना चाहिए। और जो कुछ भी वाट एवर इज बेस्ट इवन इन द वर्ल्ड, दैट वी शुड टेक इन टर्म्स ऑफ द साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इन टर्म्स ऑफ मॉडर्निटी एटसेट्रा एटसेट्रा। इसलिए ये जो नूतन और पुरातन का संगम है, इसको भी हमें ध्यान रखने की आवश्यकता है। कहा गया है कि जब हम जड़ों से जुड़ने की बात करते हैं और अपनेपन की बात करते हैं, तो मुझे याद आता है कुछ शब्द, मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, मेरो मन अनंत कहाँ सुख पावे, जैसे उड़ जहाज को पंछी फिर जहाज पे आवे। मुझे लगता है कि ये हमको बहुत डिस्टिंक्टिवली ये बताने की आवश्यकता है अपने विद्यार्थियों के लिए कि हमारे लिए श्रेष्ठ क्या है, सर्वश्रेष्ठ क्या है, हमारे लिए अच्छा क्या है, हमारे लिए अच्छा क्या नहीं है। ये फैकल्टी हमारे स्टूडेंट्स में, लर्नर्स में डेवलप होनी चाहिए। और हम कितनी भी ऊंची उड़ान भरें, लेकिन उसके साथ साथ अपने देश की जमीन जड़ों से हम जुड़ाव बनाए रखें, ये बहुत आवश्यक है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात इसमें की गई है। एक तरफ पूरा का पूरा जो वैश्विक परिदृश्य है, उससे भी ये राष्ट्रीय शिक्षा नीति अछूती नहीं है, उसका चित्रण भी करती है कि हमें सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के साथ आगे बढ़ना चाहिए। यूनेस्को का जो इंटरनेशनल कमीशन फॉर 21st सेंचुरी था, जिसमें फोर पिलर्स ऑफ एजुकेशन की बात की गई थी, लर्निंग टू नो, लर्निंग टू डू, लर्निंग टू लिव टुगेदर एंड लर्निंग टू बी, उस सबको भी समाहित करती है अलग अलग शब्दों के माध्यम से, जिसकी चर्चा की हमारे AICT के ऑनरेबल चेयरमैन और NBA के ऑनरेबल चेयरमैन साहब ने ऑलरेडी की है, इसलिए मैं उसको दोहराऊंगा नहीं। लेकिन पूरा का पूरा जो अंतर्राष्ट्रीय फलक पर भारत को एक सुपर नॉलेज पावर के रूप में स्थापित करने का जो जज्बा इसमें राष्ट्रीय शिक्षा नीति में दिखाया गया है, मार्ग दिखाया गया है, वो मुझे महत्वपूर्ण है। आत्मनिर्भर भारत और नए भारत की संकल्पना कैसे साकार हो, इसकी बात की गई है। एक बात मैं विशेष रूप से मैं कहना चाहता हूं अपने साथी सभी कुलपति मातों को, और मुझे लगता है कि हमें अपने विद्यार्थियों में एक सोच विकसित करनी चाहिए और एक समझ ऐसी विकसित करना चाहिए जिसके माध्यम से विद्यार्थी सदचरित्र वाले बने, जिसके माध्यम से विद्यार्थी सद्गुणी बने, जिसके माध्यम से विद्यार्थी संवेदनशील, विवेकशील, विनम्र बने। क्योंकि विद्या ददात विनयम हमेशा से कहा गया है, लेकिन पता नहीं कैसे ये अहंकार रूपी जो शत्रु है वह हमारे शिक्षा तंत्र में भी आ जाता है, और बहुत पढ़े लिखे लोगों में भी मैंने देखा है कि अहंकार आ जाता है। मैंने विभिन्न महापुरुषों के बारे में सुना है, मैं काशी हिंदू विश्वविद्यालय में रहा हूँ, मैं मालवीय जी के बारे में सुनता था, मैं डॉक्टर राधाकृष्ण जी के बारे में सुनता था, क्योंकि दोनों ही विश्वविद्यालय में कुलपति रहे हैं, किस तरह से वो जाकर के विद्यार्थियों से संवाद स्थापित करते थे, किस तरह से जाकर के विद्यार्थियों के साथ भोजन करते थे मैस में। मुझे लगता है कि ये संपर्क टूट गया है शिक्षकों और विद्यार्थियों के बीच में। हमारे यहाँ तो गुरुकुल परंपरा को कितना जोर दिया गया था, और इसलिए शिक्षक को हमें प्रयासपूर्वक गुरु बनाने की आवश्यकता है। गुरु जो न केवल कक्षाओं में पढ़ाने वाला व्यक्ति हो, न केवल ऑनलाइन के माध्यम से शिक्षा देने वाला हो, बल्कि इस पूरे जीवन संग्राम के लिए विद्यार्थियों को तैयार करने वाला हो, व्यक्तित्व के सर्वांगीण विकास को आगे बढ़ाने वाला हो। एक और चीज मुझे लगता है कि विद्यार्थियों में ये जो हम देखते हैं आजकल बहुत सारा छल कपट है, ईर्ष्या है, द्वेष है, एक दूसरे की प्रगति से ईर्ष्या पैदा करना है, एक दूसरे के टांग खींचना है, मुझे लगता है इससे कुछ मिलता नहीं है। मेरा अनुभव तो यही है अपने जीवन का, इससे कुछ मिलता नहीं है। और ये मानता हूँ कि हरेक का अपना प्रारब्ध है, व्यक्ति प्रयास करता है, अच्छे कर्म करता है, उसका फल किसी न किसी रूप में जीवन में मिलता है। और इसलिए ये शैली भी हमारे शिक्षा परिसरों में डेवलप करने की आवश्यकता है कि हम अच्छे मार्ग पर चलें, एक दूसरे का सहयोग करें,
पॉजिटिव थिंकिंग रखें, पॉजिटिव अप्रोच रखें, नेगेटिविटी न लाएं, क्योंकि जब पूरा माहौल नेगेटिव होता है, झगड़े फसाद वाला होता है, तनाव वाला होता है, स्ट्रेसेस वाला होता है, तो परिसर भी अच्छे से नहीं चल पाते हैं, शांति स्थापित नहीं होती है। और जो मानव मस्तिष्क के लिए एक कंड्यूसिव लर्निंग एनवायरनमेंट चाहिए सीखने के लिए, वह विश्वविद्यालयों में नहीं हो पाता है। मुझे तो माननीय मंत्री जी स्वयं कवि हैं, तो मुझे आज सुंदरकांड का एक दोहा याद आ रहा है, माननीय मंत्री जी वो मैं कहना चाहता हूँ। कहा गया है कि निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। मुझे लगता है कि पता नहीं क्यों लोग इस सब चीजों में आगे बढ़ते हैं, सीधे सरल मार्ग से चलें, विनम्र बने। तो ये संस्कृति भी हमें अपने विश्वविद्यालयों में लानी चाहिए, अच्छे इंसान बनाने की, चरित्र निर्माण की और राष्ट्र निर्माण से जुड़े हुए लोगों की। तो मुझे लगता है कि इतना ही कहते हुए मैं AIU को साधुवाद देता हूँ उनकी अच्छी पहल के लिए। प्रोफेसर तेज प्रताप और डॉक्टर पंकज मित्तल की टीम और उनके साथ जुड़े हुए जो लोग हैं, जिस सक्रियता से कार्य कर रहे हों, जैसा उनके द्वारा बताया गया है, UGC और AIU दोनों मिलकर के, AICT, NBA सभी मिलकर के बहुत कुछ कर सकते हैं माननीय मंत्री जी के मार्गदर्शन में, कुशल नेतृत्व में, और एक अच्छा प्रभाव हमारे परिसरों में परिलक्षित हो सकता है। विश्वविद्यालय के कुलपतियों की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। मुझे याद आता है माननीय मंत्री जी, मैं बताना चाहूँगा कि मैंने अपने कुलपति का BSc MSc मैंने आगरा विश्वविद्यालय से की, लेकिन मैं कुलपति के दर्शन MSc करने के पश्चात जब कन्वोकेशन हुआ तब कर पाया। तो बहुत मुश्किल होता है, लगता था कैसे होंगे हमारे कुलपति, कैसे दिखते होंगे, कैसे बोलते होंगे। तो ये कुलपति जो है एक रोल मॉडल होता है पूरी संस्था के लिए, और इसलिए कुलपतियों को अपने स्टाफ के लिए, अपने फैकल्टी के लिए, अपने विद्यार्थियों के लिए, सभी के लिए, यहाँ तक समाज के लिए एक आदर्श और प्रादर्श रोल मॉडल के रूप में और आइडियल के रूप में प्रस्तुत होना चाहिए। और वो एजुकेशन लीडर तो है ही है, और इसलिए उसकी दृष्टि और उसका जो विजन है, जो मिशन है, वो बहुत ही स्पष्ट होना चाहिए। और मैं तो ये मानता हूँ, अपने कुलपतियों को कहना चाहता हूँ, मैंने तो अपने जीवन में जब मैं कुलपति रहा, तो मैंने हमेशा जिस दिन मेरा स्वागत हुआ उस दिन मैंने स्वागत नहीं, मैंने अपनी विदाई देखी कि मेरी विदाई कैसी होनी चाहिए, और उसी दिन वो लक्ष्य निर्धारित किए। ईश्वर की बड़ी कृपा रही कि वो विदाई जिस रूप में देखी उस रूप में मेरी विदाइयाँ होती रही। तो मैं महसूस करता हूँ कि यदि आप निष्कपट रूप से, निश्चल भाव से, बिना भेदभाव के, सबको साथ लेकर के, अच्छी लीडरशिप के साथ और स्पष्ट दृष्टि के साथ विश्वविद्यालयों का संचालन करते हैं, तो विश्वविद्यालय अच्छे चलते हैं और सभी लोग आपको ऑब्जर्व करते हैं। और जब आप उनकी ऑब्जर्वेशन पर खड़े उतरते हैं और जो आप कह रहे हैं वो आप कर रहे हैं, तो आप पे लोग विश्वास करते हैं और फिर आपके साथ लोग चल पड़ते हैं। ऐसी ही मैं अपेक्षा माननीय सभी कुलपतियों से करता हूँ, एक अच्छा माहौल हम पैदा करें। राष्ट्रीय शिक्षा नीति यह हमें अवसर देती है अपने अपने आप को प्रतिस्थापित करने के लिए अपने अपने परिसरों में, अपने अपने स्थानों पर, और उसके आगे फिर देश को आगे ले जाने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद। तो बहुत बहुत धन्यवाद प्रोफेसर डीपी सिंह, और आपने जैसे कहा, आपने बहुत सही कहा कि शिक्षा के द्वारा जरूरत है कि हम अपने मूलभूत मूल्यों को, मूलभूत संस्कारों को हम रीइन्फोर्स करें। और सुबह के सेशन में श्री कैलाश सत्यार्थी जी ने भी यही बात सामने रखी थी कि सबसे ज्यादा जरूरी ये बात है कि हम अपने मूल्यों, संस्कारों को, कंपैशन, ग्रैटिट्यूड, ये जो बेसिक ह्यूमन वैल्यूज है, इन्हें हम पास ऑन करें नेक्स्ट जनरेशन को, यंगर जनरेशन को, जो कि उन्हें अच्छा मनुष्य, अच्छा इंसान, गुड इंडियन सिटीजन बनने में मदद करे। एंड दिस इज ऑल पॉसिबल बाय एजुकेशन ओनली। सो एजुकेशन कैन मेक ऑल द नेसेसरी, ऑल द रिक्वायर्ड डिफरेंस दैट इज रिक्वायर्ड। सो थैंक यू सो वेरी मच। एंड नाउ आई वुड रिक्वेस्ट प्रोफेसर तेज प्रताप, प्रेसिडेंट एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज, टू एड्रेस द सेशन। Professor Tej Pratap is the 98th president of AIU, and he is an internationally renowned policy and strategy expert of mountain farming affairs, mountain agriculture and organic agriculture development strategies. He's been a vice chancellor for a long span of 12 years. He's known as a mountain man of agriculture education and is internationally known for extensive research in hill and mountain agriculture. Currently, he's serving
Govind Vallabh Pant University of Agriculture and Technology, Pantnagar, as the Vice Chancellor. Sir, aapka bahut bahut swagat hai. May I now request you to address the session. Dhanyavad, Aparjita. Maniya Shiksha Mantri Ramesh Pokhriyal Nishank ji, namaskar. और मेरे साथी जिनको आपने अभी अभी सुना है, प्रोफेसर डीपी सिंह जी, प्रोफेसर के अग्रवाल जी, प्रोफेसर अनिल सहस्रबुद्धे जी, डॉक्टर रमेंद्र सिंह जो इस सारे कार्यक्रम के होस्ट हैं, मेरी कुलीग सेक्रेटरी जनरल पंकज मित्तल और लगभग 185 और वाइस चांसलर कुलीग्स जो इस वक्त ऑनलाइन सुन रहे हैं, आप सबको मेरा नमस्कार। ये विडंबना है कि मैं आपका AIU का प्रेसिडेंट होते हुए एक इच्छा थी कि आपसे मिलूंगा, वो नहीं मिल सकता, हमें ऐसे ही कंप्यूटर के थ्रू ऑनलाइन मिलना है। ये एक एनुअल इवेंट है, बहुत इम्पोर्टेंट फंक्शन यूनिवर्सिटीज का होता है। नेवर्थलेस आज के दिन दो बातें बड़ी इम्पोर्टेंट हुई कि दो दिन का ये कार्यक्रम किसी आधार पर है कि हमारे पास नेशनल एजुकेशन पॉलिसी आई है, उसके ऊपर चर्चा करेंगे। मैं उसके बारे में बहुत ज़्यादा बात नहीं करूँगा, मेरे साथियों ने बहुत बात की और हम मंत्री जी को सुनने के लिए उतावले हैं कि उसके बारे में और क्या कुछ कहेंगे। बस इतना कहूँगा कि इस नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में एक जो संदेश है वो ये है कि हमारा जो गवर्नेंस है और स्ट्रक्चर है वो बदलेगा, जिसमें जो स्टूडेंट्स हैं उनका भविष्य उज्जवल करने के लिए एक इंडियननेस आएगी सिस्टम में और सिस्टम को एफिशिएंट बनाना है। तो मैं आने से पहले ये सोच रहा था कि मैं अपने साथियों को संक्षिप्त में क्या संदेश दूं। मुझे बड़ा अच्छा लगा जो मैं सोच के आया था, सुबह कैलाश सत्यरथी जी ने दो बड़ी महत्वपूर्ण बातें कही, मैं उधराऊंगा फिर आगे उन्हीं पर बात करूंगा। उन्होंने अपनी बात में ये कहा था कि देखिए आप सब वाइस चांसलर जब बैठते हैं तो एक चीज का ध्यान रखें कि यूनिवर्सिटीज आर दे बिल्ड सिविलाइजेशंस, इतिहास गवाह रहा है। और उन्होंने कहा कि मैं देख रहा हूं कि आवर यूनिवर्स, आवर कंट्री एज ए नेशन, ग्लोबली सोसाइटी इज इन क्राइसिस। उन्होंने ये क्यों कहा, उसका भी उन्होंने वो एक बात कही कि मैं देख रहा हूँ कि हालात बड़े अजीब से हो रहे हैं आने वाले दिनों के लिए। मैं भी वही सोच रहा था कि एजुकेशन पॉलिसी तो वो है जो सरकार ने सिस्टम को बदलने के लिए करना है, तो मुझे अपने साथियों से ये बात करनी थी कि हमने क्या करना है, सिर्फ सरकार को देख के उसी के साथ जाना है, हमारे दायित्व उससे बड़े हैं सिस्टम को अंदर बदलने के लिए। अगर यूनिवर्सिटीज को और सिविलाइजेशन को बदलने के लिए तो हमें ये देखना होगा कि आने वाले दिनों में, अगले 30 वर्षों में हमारी सभ्यता सिविलाइजेशन की क्या समस्याएं आने वाली हैं। मैं उसी पे दो तीन मिनट की बात करूंगा अपनी, उस पे बहुत से एक्सपर्ट्स के व्यू पॉइंट्स अवेलेबल भी हैं। एक बहुत अच्छे इतिहासकार हैं डॉक्टर हरारी, उन्होंने 21 Solutions for 21st Century में बहुत डिटेल से खास समस्याओं के बारे में जिक्र किया है। उनका मानना था कि पिछले 200 सालों में हम साइंस, टेक्नोलॉजी और इंडस्ट्रियलाइजेशन से काफी प्रभावित रहे, आज भी हैं, और हमारा एजुकेशन सिस्टम तो बहुत प्रभावित है क्योंकि हम गए हैं प्रोडक्शन सिस्टम ऑफ एजुकेशन में, जिसमें बच्चा निकलेगा और उसकी प्लेसमेंट्स कितनी भी, पे पैकेज कितना हुआ, ये एक बड़ा वो है। अभी भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी दो ऐसे एरियाज हैं, सब्जेक्ट एरियाज हैं, जिसमें हमारी बहुत आकांक्षाएं जो शायद मानवता को बहुत नई नई इनोवेशन देकर उनका जीना तो ठीक करेगा, लेकिन जब समाज की बात आती है तो उसमें अगर आप थोड़ा सा भी ध्यान देंगे, जिसमें हमारी जिम्मेदारी छुपी है, वो है कि वी आर सीइंग दैट देयर इज अ प्रेशर ऑफ यूनिक चेंजेस इन सोसाइटी। हम देख रहे हैं कि उसमें जो एक सोसाइटी विल हैव लॉस्ट फेथ, इट्स ऑलरेडी लूजिंग फेथ इन ओल्ड सोशियो पॉलिटिकल ऑर्डर्स। जब ये इंडिकेशंस हम अभी देखते हैं तो कई लोगों का मानना है कि अगले 30 वर्षों में से 2045-50 के करीब हमारी जो हालत होगी, वी माइट बी मूविंग टूवर्ड्स ए सिचुएशन वेयर वी विल हैव राइज ऑफ न्यू क्लास ऑफ अनएम्प्लॉयड एंड यूजलेस।
अभी अनएम्प्लॉयड और यूजलेस सोचना आज के दिन में बड़ा अजीब है, लेकिन पैराडॉक्स इसमें यह होगा कि ये अनएम्प्लॉयड यूजलेस की क्लास कब होगी, जब शॉर्टेज ऑफ स्किल्ड लेबर इन ए सी ऑफ अनएम्प्लॉयड, एक साइड से हमें लेबर चाहिए, एक साइड से अनएम्प्लॉयड होंगे, और ये जॉब्स फॉर लाइफ का जो कंसेप्ट है ये शायद बदलने वाला है, प्रोफेशन फॉर लाइफ बदलने वाला है। ऐसे हालात में हम फेस करेंगे इररिलेवेंट एजुकेशन अलोंग विद इनसफिशिएंट मेंटल स्टेमिना टू फेस इट। उन्होंने सुबह बड़ी अच्छी बात कही क्लास आते रहते जी ने कि मैं देख रहा हूँ हमारा समाज डिप्रेशन की ओर जा रहा है, एक के बाद आगे हमें काउंसलिंग की जरूरत पड़ेगी समाज को और ऐसे लोगों को जो एजुकेशन से जुड़े हैं उसके रोटी पे। तो वो चैलेंज पोस्ड बाई बायोटेक्नोलॉजी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिक डेवलपमेंट ग्रोथ टू ह्यूमन काइंड, ये एक जबरदस्त चैलेंज हमारी शिक्षाविदों के ऊपर होगा, फिलोसोफर्स और इकोनॉमिस्ट सोशलिस्ट। राइज ऑफ सोशल साइंसेस इज ए मस्ट, पर उनका जो चैलेंज विद साइंटिफिक थिंग्स, इसमें कुल मिलाकर देन हाउ टू कोप दीज इश्यूज, पोटेंशियल सॉल्यूशंस क्या होंगे। अगर मैं थोड़ा सा उसमें अंदर झांक के देखता हूं तो एक तो हमें ये देखना पड़ेगा, ये जिम्मेदारी हम वाइस चांसलर की और यूनिवर्सिटीज की है कि जो अभी हमारा प्रोडक्शन थ्योरी ऑफ एजुकेशन है इसमें हम लोगों की अब जिम्मेदारी है। सरकार ने जो करना था कर दिया, अगले कुछ वर्षों तक वो सब स्ट्रक्चर में बदलाव करके देंगे, फाइनेंसेस में देंगे। तो अगर ऐसा हुआ तो हमारे पास 21वीं शताब्दी में एक ऐसा सिस्टम लाने की जरूरत है जिसमें स्टूडेंट हैज टू बी कैपेबल ऑफ स्टेइंग रेलेवेंट and he has to acquire the ability to constantly learn and relearn. Run relearn mein ek jo samne issue wo aata hai ki kya hamari jo aaj ki faculty hai uske liye taiyar hai. Hame maan ke chalna padega ki jitne bhi log aaj padhai mein teachers hain, faculty hai, wo 20th shatabdi ke product hain. Wo mentally is cheez ko kitna cope kar pate hain uske liye jo hum aajkal trainings webinars wo kar rahe hain, mere khayal thoda hat ke hame ye bhi dekhna padega ki unko is cheez se hata kar hum aise bacche na taiyar kare jo sirf placement ka intezar kare, packages ka intezar kare, lekin unka mental stamina itna strong ho ke jo aane wali samasya hai jisme bachcha learn relearn karne ke liye, ye ek aisa samaj hoga jo ek bar naukri mili permanent rahenge aisa nahi hoga shayad. Bacche mein तीन चार चीजें आनी चाहिए जो हमें देनी है, क्रिटिकल थिंकिंग की, कम्युनिकेशन की, कोलैबोरेशन की और क्रिएटिविटी की। सुबह सत्यरथी जी ने एक बड़ी अच्छी बात कही है कि जो आप पढ़ाते थे उसके लिए तो कोविड पोस्ट कोविड 19 और एनएपी ने एक ऐसा आयाम ला के रख दिया है जिसमें किसी भी विद्यार्थी को, किसी भी स्टूडेंट को दुनिया भर में कहीं भी ज्ञान प्राप्त करने के लिए एक्सेस हो जाएगी। तो वो जो हमारी लोअर ग्रेड के इंस्टीट्यूशंस है दे वुड बी थ्रेटन्ड। मेरा ख्याल उसी तरह से जो हमारे अध्यापक गण हैं, फैकल्टी हैं, अगर वो उनकी चॉइस का नहीं होंगे तो बच्चों को पूरी चॉइस होगी। लेकिन हम सब शिक्षाविदों की एक समस्या ये है कि हम एक ऐसा माहौल तैयार करें जो ना केवल साइंटिफिक डेवलपमेंट, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की ओर ही ध्यान दें, लेकिन ये जो सोसाइटी में सोशल पॉलिटिकल ऑर्डर चेंज हो रहा है, या मैं ये कहूंगा कि आने की इंडिकेशन है ऐसी कि वो उथल पुथल मचा सकता है, ये भी हमारी जिम्मेवारी है और इसमें बहुत कुछ करने की जरूरत है। मैं अपनी बात समाप्त करना चाहूंगा कि हम सब ने मंत्री जी का वक्त लिया है, इनको एक से डेढ़ बजे तक बोलना था, कि ऐसा तो है नहीं कि सब कुछ पक्का रहेगा। महात्मा बुद्ध जी ने कहा था कि तीन बातें याद रखें, एक एवरीथिंग इज कॉन्स्टेंटली चेंजिंग, तो शिक्षा भी चेंज हो रही है, आगे भी होती रहेगी, नथिंग हैज एनी एंड्योरिंग एसेंस, और लास्ट में उन्होंने कहा था कि अगर आप ये सोचें कि आप बड़े खुश होंगे हमेशा ही, तो ये भी याद रखते हैं नथिंग इज कम्प्लीटली सेटिस्फाइंग। हम लोग भी जब तक सेटिस्फाइड नहीं है तो हम नए काम करेंगे, जब सेटिस्फाई होंगे तो शायद हम आगे कुछ ना कर पाए। मैं अपनी बात यहीं समाप्त करना चाहूंगा, धन्यवाद आप सबका, मंत्री जी नमस्कार। थैंक यू वेरी मच, आपने बहुत ही अच्छी बात कही और बहुत अच्छा लगा आपको सुन के। मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगी कि इसकी लाइव स्ट्रीमिंग फेसबुक पे हो रही है और बहुत सारे एकेडमिशियंस, वाइस चांसलर्स, डायरेक्टर्स, फैकल्टी मेंबर्स फेसबुक पे जुड़े हैं, वो लाइव आप सबको सुन रहे हैं और चैट बॉक्स में सभी आभार व्यक्त कर रहे हैं आप सभी का। आप सभी ने इतनी अच्छी बात इस कॉन्फ्रेंस में रखी है, थैंक यू सो वेरी मच। And now it's the time for the release of two books as well as the launch of AIU portal.
To do the honor, we have with us today Honorable Union Minister of Education, Dr. Ramesh Pokhriyal Nishank ji. Sir, ek baar phir se aapka swagat hai. The first book to be released this morning is the edited volume on reimagining Indian universities, which is the very theme of this conference. The book Reimagining Indian Universities is a leading collection of contemporary essays by some of the greatest thinkers in the field of Indian higher education on most required reforms and innovations to elevate Indian universities to world-class top-ranking levels. This book is an attempt to carry forward Indian universities to the next phase of its evolution and make them future-ready. Interestingly, the foreword of this book, and fortunately the foreword of this book, is written by Dr. Ramesh Pokhriyal Nishank ji, Honorable Union Minister of Education. The second book to be released is a monograph on protecting academic interests of students during COVID-19 pandemic, sharing best practices. This monograph contains the write-ups on best practices adopted by Indian as well as overseas universities to minimize the academic loss and conserve the academic term of the students under compelled isolation imposed due to COVID-19 pandemic. Overall, this book provides a blueprint for the policy makers as well as practitioners of higher education to impart ceaseless higher education to the students even during crises like what we are facing today. मेरा माननीय मंत्री जी से अनुरोध है कि वे बटन दबाकर दोनों पुस्तकों को रिलीज करें। माननीय मंत्री जी, आपसे मेरा सविनय निवेदन है कि आप दोनों पुस्तकों को रिलीज करें। And now, other than these two good reasons, we would also witness the launch of the VIU portal. The task of development of the VIU portal was entrusted to the Information and Library Network, an inter-university center of UGC. This portal will facilitate the Indian universities in updating their information on the portal on a regular basis. It will help in showcasing the universities to the national and international counterparts, enable participation in various activities of academics, research, sports, and youth affairs, and in promoting internationalization of higher education. मैं माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी से दोबारा निवेदन करूंगी कि वे बटन दबाकर AIU पोर्टल को लॉन्च करें। सदस्यों वाला एक 95 साल पुराना संगठन भारतीय विश्वविद्यालय संघ AIU नीति निर्माण में योगदान देकर भारतीय उच्च शिक्षा को आकार देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। डॉक्टर एस राधाकृष्ण, डॉक्टर जाकिर हुसैन, डॉक्टर के श्रीमाला और डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जैसे दिग्गज पूर्व में AIU के अध्यक्ष रहे हैं। AIU की प्रमुख गतिविधियों में विदेशी डिग्री की भारतीय डिग्री के साथ समानता, अकादमिक अनुसंधान, खेल एवं युवा मामले शामिल हैं। अपने सदस्य विश्वविद्यालयों को मूल्य वर्धित सेवाएं प्रदान करने के साथ साथ अपनी दक्षता बढ़ाने के लिए AIU ने अपने कार्यों के स्वचालन की यात्रा शुरू की है। UGC के एक इंटर यूनिवर्सिटी सेंटर सूचना और पुस्तकालय नेटवर्क को AIU पोर्टल के विकास का कार्य सौंपा गया है। AIU पोर्टल विश्वविद्यालयों को पोर्टल पर उनकी जानकारी को नियमित रूप से अपडेट करने में मदद करेगा। AIU प्रवेश पोर्टल सदस्य विश्वविद्यालयों के लिए एक मंच प्रदान करेगा जो एक और प्रदान किए जाने वाले विभिन्न अकादमिक कार्यक्रमों के लिए प्रवेश सीटों के बारे में विवरण पोस्ट करेगा और छात्रों और अन्य हितधारकों को विभिन्न विश्वविद्यालयों द्वारा बिना किसी लागत के एक ही स्थान पर संचालित सभी शैक्षणिक कार्यक्रमों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए सुविधा प्रदान करेगा। AIU जॉब पोर्टल सदस्य विश्वविद्यालयों को विज्ञापन पर खर्च किए बिना अपने विश्वविद्यालय में उपलब्ध नौकरी रिक्तियों के बारे में विवरण पोस्ट करने में सक्षम करेगा। साथ ही साथ नौकरी चाहने वालों को एक नजर में विभिन्न सदस्य विश्वविद्यालयों में उपलब्ध नौकरी के अवसरों के बारे में जानकारी प्रदान करेगा। AIU सहभागिता पोर्टल
एआईओ पोर्टल राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को सुविधाजनक बनाने के लिए विश्वविद्यालय में सर्वश्रेष्ठ सुविधाओं के बारे में जानकारी उपलब्ध कराने में मदद करेगा, जिससे उच्च शिक्षा के अंतर्राष्ट्रीयकरण को बढ़ावा मिलेगा। विदेशी डिग्री की समानता, विदेशी डिग्री धारक कई छात्र भारतीय डिग्री के साथ विदेशी डिग्री की समकक्षता के लिए एआईओ से संपर्क करते हैं। वर्तमान में यह कार्य मैनुअल रूप से किया जा रहा है। पोर्टल के लॉन्च के साथ विदेशी डिग्री की समानता के लिए सभी आवेदन ऑनलाइन प्राप्त होंगे। प्रक्रिया ऑनलाइन और समकक्षता प्रमाण पत्र छात्रों को ऑनलाइन जारी किया जाएगा। इस प्रकार समय और प्रयासों की बचत होगी। एआईओ पोर्टल को सदस्य विश्वविद्यालयों की मदद करने और उन्हें मूल्यवर्धित सेवाएं प्रदान करने के लिए बनाया गया है, और यह राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों ही छात्र, जो कि हमारे प्राथमिक हितधारक हैं, के लिए वरदान साबित होगा। और ये हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात है कि मंत्री जी डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी आज हमारे बीच में यहाँ पर हैं, और ये बहुत ही गर्व और हर्ष की बात है कि आपके द्वारा आज बुक रिलीज और एआईओ पोर्टल का लॉन्च संभव हो सका। ये मेरा पर्सनल सौभाग्य है कि मैं मंत्री जी के बारे में यहाँ आप सबको बता पा रही हूँ। माननीय मंत्री जी श्री रमेश पोखरियाल निशंक जी, मंत्री मानव संसाधन विकास मंत्रालय, जो कि अब केंद्रीय शिक्षा मंत्री ही हैं, वे राजनीतिज्ञ के साथ ही एक प्रसिद्ध लेखक एवं कवि भी हैं। वर्तमान में आप केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं। आपके कार्यकाल में उच्च शिक्षा के नवीनीकरण के क्षेत्र में कई बदलाव किए गए हैं, और जिनमें से हाल ही में घोषित की गई है नई शिक्षा नीति 2020, द न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020। निश्चित ही आने वाले समय में माननीय मंत्री जी का शिक्षा और मुख्यतः उच्च शिक्षा के विकास, सुधार और नवीनीकरण में योगदान को हमेशा याद किया जाएगा। डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक जी, माननीय मंत्री मानव संसाधन विकास मंत्रालय से मेरा सविनय निवेदन है कि वे अपने विचार हमारे समक्ष रखें। सर, भारतीय विश्वविद्यालय संघ की इस ऐतिहासिक सम्मेलन में उपस्थित जिनका सुबह मार्गदर्शन मिला है, कैलाश सत्यार्थी जी, जो नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित हैं, यहाँ पर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के चेयरमैन प्रोफेसर डीपी सिंह जी, विश्वविद्यालय संघ के वर्तमान अध्यक्ष प्रोफेसर तेज प्रताप सिंह जी, महासचिव प्रोफेसर पंकज मित्तल जी, आदरणीय प्रोफेसर रणबीर सिंह जी, प्रोफेसर अनिल सरसुबुद्दे जी, प्रोफेसर के अग्रवाल जी, जुरेल जी, अपराजिता जी, सभी 800 से भी अधिक जो इस विश्वविद्यालय संघ से जुड़े सभी देश के यशस्वी कुलपतिगण, सभी शिक्षाविद भाई और बहनों, आज ऐसे अवसर पर जब देश एक नई करवट ले रहा है, जब हम अपनी सपनों की उड़ान को जमीन पर खड़े होकर के आसमान को छूने के लिए तैयार हैं, हम एक मिशन मोड में अपने शिक्षा को परिवर्तन करके उस भारत को जो भारत विश्वगुरु कहलाता था, उसकी संकल्पना लेकर के हम ताकत के साथ खड़े हो रहे हैं। हम उसको याद करके, जैसे अभी सभी लोगों ने इस बात को दोहराया कि हमारे देश के प्रधानमंत्री जी भी कहते हैं कि अतीत को वर्तमान से जोड़कर और नवाचार के साथ विश्व के प्रतिस्पर्धा पर जाने के लिए जो हम लोग तैयारी कर रहे हैं, और ये जो आज विश्वविद्यालय संघ जो आज अपनी बहुत लंबी 1925 से लेकर के आज तक की ऐतिहासिक यात्रा जो देश की उन परिस्थितियों का भी साक्षी है, तो वर्तमान परिस्थितियों का देश की आज़ादी का भी साक्षी हो, और आज़ादी के बाद इतने वर्षों तक आगे आने का भी साक्षी है, और आज भी जो विश्वविद्यालय संघ पूरी ताकत के साथ अपनी उच्च शिक्षा के मानकों को, उसकी उत्कृष्टता को
उसके शैक्षणिक वैभव को बरकरार रखने के लिए कटिबद्ध है। और जिस संघ में डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी जैसे अध्यक्ष रहे हों, डॉक्टर जाकिर हुसैन जी जैसे अध्यक्ष रहे हों, डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जैसे राष्ट्रभक्त और विजनरी लोग जिसके अध्यक्ष रहे हों, उनकी परंपरा आज हम आगे बढ़ा रहे हों। और ऐसे मौके पर जब देश के सामने एक नया रास्ता है, एक मैदान खुला है, और देश के नेतृत्व में नरेंद्र मोदी जी जैसा देश का यशस्वी प्रधानमंत्री, इच्छा शक्ति का धनी व्यक्तित्व हमारे आगे हमको मार्गदर्शन दे रहा हो, और ऐसे वक्त पर जबकि हम पीछे अपने अतीत को देखते हैं तो वो जिस देश के बारे में कहा गया हो, ये तद देश प्रसूत सकाशा दग्र जनमिना तम स्वम चरित्रम शिक्षरण पृथ्व्याम सर्वमानवा, जिस देश का पूरी दुनिया में लीडरशिप रही हो, जिसने आयम निजा परोवती गणना लघु चेतसा उदार चरता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम की बात की हो, पूरी वसुधा को अपना कुटुंब मानने वाला जो विचार पूरी दुनिया को दिया हो, जो माता भूमि पुत्रोहम पृथिव्या, ये माता भूमि है और इसके हम सब संतानें हैं, और इसलिए धरती पर पैदा होने वाला हर अंग, हर प्राणी मेरा अंग है, ये जिसका विचार रहा हो, जिसको सर्वे भवन्तु सुखिनः का विचार रहा हो, नहीं धरती पर जब तक कोई एक प्राणी भी दुखी होगा तब तक मैं सुख का एहसास नहीं कर सकता। जिस देश में सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधितमस्तु मा विद्विषावहै की बात रही हो, जो हम सब साथ मिलकर के संघर्ष करेंगे, पुरुषार्थ करेंगे, मिलकर रहेंगे, मिलकर खाएंगे, मिलकर शिखर पर हर ज्ञान विज्ञान अनुसंधान के क्षेत्र में आगे बढ़ेंगे, जिसका ये लक्ष्य रहा हो। और मैं समझता हूँ जो लगातार चाहे वो असतोमा सदगमयः असत्य को ताकत के साथ कुचल करके और सत्य की ओर जाने की जिसकी अभिप्सा हमेशा रही हो, जो तमसो मां ज्योतिर्गमय की बात करता हो, जो हमेशा अंधकार को चीर करके जिसने रोशनी पैदा की हो, जो मृत्योर्मा अमृतम गमय, जो मौत को भी मात करके और अमृत अमरता की ओर जाने की बात करता हो, ये छोटा विजन नहीं बहुत बड़े विजन। और इसके साथ जो लोग जुड़े रहे, चाहे सुसूत्र राह हो सलक चिकित्सा का जनक, चाहे आयुषोविद आयुर्वेद का जनक चरक ऋषि रहे हों, और चाहे वो आचार्य भास्कराचार्य रहे हों, चाहे पाणिनि रहे हों, चाहे वो भाष्य के जो है रहे हों, चाहे योग के पतंजलि हों, मुझे लगता है कि यदि हम उन अपने वैज्ञानिकों को एक बार देखें और तब ये महसूस करें कि हमारे पास क्या थाती थी और विश्वगुरु के रूप में हम क्या लीडरशिप ज्ञान विज्ञान अनुसंधान नवाचार के क्षेत्र में देते थे, तो फिर आज हमको फिर खड़ा होना पड़ेगा। एक तो हमको मन बनाना पड़ेगा, क्योंकि अब मैदान हमारे सामने खाली है और दौड़ना अब हमको है। और इसलिए मैं समझता हूँ जो ये ऐसी परिस्थिति में ये जो नई शिक्षा नीति आई है, ये नई शिक्षा नीति, ये जो नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति आई है, वो तमाम चीज़ों को जोड़ते हुए आगे बढ़ने के बाद यदि मैं सूत्र रूप में इस बात को कहूँगा तो मैं कहूँगा कि हाँ, जीवन मूल्यों के आधार पर खड़े होकर के, जीवन मूल्यों के आधार पर ये खड़े होकर के, और ये चाहे वो वेद पुराण उपनिषद योग आयुर्वेद, ये जो पुराने हमारे जो भाष्य हमारा भाषा विज्ञान से लेकर के और तमाम खगोल शास्त्र से लेकर तमाम हमारे विज्ञान है, उसको साथ अतीत को पकड़ करके वर्तमान के साथ जो वैज्ञानिक विधाओं से जो हमारा समृद्ध इतिहास है उसको वैश्विक धरातल पर परिवर्तन करने की इच्छा शक्ति के साथ ज्ञान विज्ञान अनुसंधान प्रौद्योगिकी से युक्त नवाचार से युक्त ये जो विश्व प्रतिस्पर्धा की सफलतापूर्वक मुकाबला करने वाली ये जो नीति है, ये गुणवत्तापरक भी होगी, ये उत्कृष्टता से युक्त भी होगी, ये उदारवादी भी होगी, ये समाज के अंतिम छोर के व्यक्ति को भी स्पर्श करने वाली, आसानी से पहुंच वाली भी होगी, तो ये जवाबदेही वाली भी होगी, तो समग्र विकास की क्षमता वाली भी होगी, ये सामर्थ्य
वाली भी होगी, तो ये समानता के आधार वाली ज्ञान आधारित नीति भी होगी, शिक्षा नीति भी होगी, समावेशी और सार्वभौमिक होगी। और ये नीति पूरे विश्व में भारत को ज्ञान की महाशक्ति के रूप में स्थापित करने वाली होगी, क्योंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री ने कई बार ये कहा है कि जो 21वीं सदी है ये ज्ञान की सदी है, और इसलिए जो ज्ञान है वो ज्ञान का भंडार ही मैं समझता हूँ कि मेरा हिंदुस्तान रहा है, आज भी है, उसको पकड़ने की ज़रूरत है, उस पर शोध और अनुसंधान करके नवाचार के साथ आगे बढ़ाने की, और इसलिए मैं ये समझता हूँ ये क्षण हमारे लिए, हमारे सबके जीवन के लिए बेहद चुनौती भरे अवसर लेकर के और नई छलांग मारने के लिए हैं। हम सभी देश के कुलपति आज एकत्रित हुए हैं, और मैं समझता हूँ कि मैंने देखा है, मैंने अभी बीपी सिंह साहब को सुना है, तो यूजीसी के बहुत ही यशस्वी चेयरमैन हैं और जिन्होंने तमाम विश्वविद्यालयों को लीड किया है, और उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को कहा कैसे करके संवेदनशीलता के साथ लीडरशिप ली जा सकती है। लीडरशिप केवल डंडा लेकर के नहीं की जा सकती है, हमारे बहुत बड़े लीडर हैं, दुनिया को लीड किया है, उनसे भी हमको देखना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा। इसीलिए हमने पीछे के दिनों में एक लीप प्रोग्राम रखा था कि जो नेतृत्व के विकास की जो क्षमता वाले किस तरीके से हमारा नेतृत्व क्षमता छोटी छोटी बातों में कई बार तिल का ताड़ बन जाता है, उलझे रहते हम छोटी छोटी बातों में, क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि छोटी छोटी बातों में उलझे रहने वाला व्यक्ति हो, समाज हो, संस्थान हो, राष्ट्र हो, वो बहुत आगे नहीं बढ़ सकता। अटल जी कहते थे छोटे मन वाला कभी बड़ा नहीं हो सकता और टूटे तन वाला कभी खड़ा नहीं हो सकता। जो छोटे मन वाला है, छोटी छोटी बातों में केवल अपना समय व्यतीत करने वाला है, खर्च करने वाला है, ख़त्म करने वाला है, कैसे बड़ा हो सकता है? बड़े बनने के लिए बड़ा विचार चाहिए, बड़ा दिल चाहिए, बड़ा मन चाहिए, बड़ा संघर्ष चाहिए, बड़ा धैर्य चाहिए, बड़ी प्रखरता चाहिए, उसी सीमा तक की पराकाष्ठा का समर्पण चाहिए, तब जा करके बड़ा बन सकता है कोई। और हम इस धरती पर मानव को बड़ा बनाने के लिए ही पैदा हुए हैं, महामानव बनाने के लिए पैदा हुए हैं, और इसलिए पहले तो हम स्वयं को तैयार कर पा रहे हैं कि नहीं, और ज़रूर हमको पहले तो स्वयं तैयार करना पड़ेगा, अपनी टीम तैयार करनी पड़ेगी, क्योंकि मैं समझता हूँ जिस दिन हम मन से तैयार हो गए उस दिन आदि समस्याओं का समाधान होकर के हम पूरे मैदान में ताकत के साथ दौड़ेंगे, हम ज्ञान विज्ञान अनुसंधान को साथ लेकर के चलेंगे। रणबीर सिंह जी को, तेज प्रताप सिंह जी को मैंने पहले भी देखा है, और पंतनगर विश्वविद्यालय को, और ये समय ये इसके वो अध्यक्ष हैं, और मैं समझता हूँ आपको बहुत अच्छी एक महासचिव मिली हुई है। मैंने पीछे के समय से पंकज मित्तल को मैं देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ, उनके अंदर जिज्ञासा है, जिज्ञासा है, छटपटाहट है। मैंने पूछा था पीछे के समय में क्या कर रहे हैं, क्या करना चाहते हैं, तो मेरे को खुशी है कि ये विश्वविद्यालय जो संघ है, ये विश्वविद्यालय संघ अपने में पूरी ताकत के साथ काम करने की इच्छा रख रहा है, और इसको दौड़ाना है, भगाना है, इसको रिजल्ट कैसे करके निकल सकता है इस दिशा में भी जाना है। प्रोफेसर रणबीर सिंह जी का भी उद्बोधन हमको मिला, प्रोफेसर अनिल सहस्रबुद्धे जी जो स्वयं AICT में बहुत सारे प्रयोगों को लगातार लगातार करते जा रहे हैं, प्रोफेसर KK अग्रवाल जी के बहुत लंबे अनुभवों के बाद उन्होंने अपनी बात को रखा है। मुझे लगता है कि जितने लोगों ने भी अपनी बात को रखा है, और ये आप लगातार दो दिन तक इसको करने वाले हैं, ये बहुत अच्छा निचोड़ निकलेगा। जिस तरीके से हमने नई शिक्षा नीति को बड़े व्यापक पैमाने पर एक एक विश्व का सबसे बड़ा नवाचार रहा होगा, मैं ये समझता हूँ। और ये हम लोग गांव से लेकर के शहर तक, ग्राम प्रधान से लेकर के प्रधानमंत्री जी तक, शिक्षक से लेकर शिक्षाविदों तक, आप ग्राम सभा से लेकर के और पार्लियामेंट तक, हमने कौन सा क्षेत्र छोड़ा, अभिभावक से लेकर छात्र से लेकर अभिभावक तक, हर क्षेत्र में ये दुनिया का शायद सबसे बड़ा परामर्श रहा होगा। और इसलिए इस बड़े परामर्श के बाद जो अमृत निकला है वो नई शिक्षा नीति के रूप में निकला है, और मैं ये समझता हूँ कि आपने उस बारे में मुझे ज़्यादा नहीं कहना है, क्योंकि आप सब कुलपतिगण हैं यहाँ पर, सारे लोगों को मालूम है सब कि चाहे वो हम लोगों ने उच्च शिक्षा में 2035 तक 50% तक GR बढ़ाने का रहा हो, जिसमें 3.5 करोड़ नए छात्र उच्च शिक्षा में अपना
पायदान अपना पांव रखेंगे। ये पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा बड़ी संख्या है। जब हम 3.5 करोड़ नए छात्रों को उच्च शिक्षा में स्थान देने वाले हैं, आपने आपको मालूम है कि विषयों के का लचीलापन, अभी महासचिव ने भी बहुत विस्तारपूर्वक लचीलेपन को कि छात्रों की कितनी स्वतंत्रता दी है और किसी भी विषय के साथ कुछ भी विषय पढ़ सकता है। और दूसरी चीज़ बड़ी बात यह है कि ट्रांसफ़र ऑफ क्रेडिट की जो सुविधा है, अकादमिक बैंक ऑफ क्रेडिट और डिजी लॉकर्स वाले, ये उसके लिए वरदान है कि वो उसके क्रेडिट एक जगह जमा हो रहे हैं और वो जब चाहे यदि परिस्थितिवश उसको छोड़ना भी पड़ रहा है तो वो खाली हाथ नहीं जाएगा, उसको सर्टिफिकेट भी मिलेगा 1 साल का। यदि 2 साल में कर रहा है तो उसको डिप्लोमा मिल जाएगा, 3 साल में कर रहा है तो डिग्री मिल जाएगी। और यह छोड़ के आना चाहता है, वहीं से शुरू करना चाहता है, उसको आज़ादी है कि वो अपने क्रेडिट से वहीं पर से शुरू कर सकता है। और डिजी लॉकर में उसके सारे सर्टिफिकेट से लेकर सब चीज़ें एक जगह होंगी, जहाँ देश और दुनिया में कहीं भी जाए वो अपना कार्ड लेकर के और सत्यापित करने की उसको दर भटकने की जरूरत नहीं है। उसके डिजी लॉकर्स में सब कुछ इकट्ठा रहेगा, जब चाहे तब वो उसका इस्तेमाल कर सकता है। मैं सोचता हूँ कि ये जो जो इसमें शोध और अनुसंधान का आपको याद होगा, जब हमारे देश के प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी थे, उस समय देश पर अन्य का भी संकट था और सीमाओं पर भी संकट था, तो उन्होंने जय जवान जय किसान की बात की थी और पूरा देश एकजुट होकर के खड़ा हो गया था, उस संकट का मुकाबला किया था पूरे देश ने एकजुट होकर के। अटल बिहारी वाजपेयी, भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी जब आए, उनको लगा कि अब जरूरत है देश को, विज्ञान की जरूरत है, तो उन्होंने जय विज्ञान कहा, उन्होंने जय जवान जय किसान कहा और अटल जी ने जय विज्ञान कहकर ये साबित कर दिया कि जो आपको मालूम है कि परमाणु परीक्षण का इतनी बड़ी चुनौती का मुकाबला करके ये महसूस कराए कि नहीं, हिंदुस्तान दुनिया की महाशक्ति के रूप में भी है। और उसके बाद जब देश के वर्तमान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आए तो उन्होंने जय अनुसंधान की बात की, क्या जरूरत है हमको अनुसंधान की जरूरत है। उन्होंने कहा कि पीछे को जब मैं देख रहा हूँ तो बहुत बड़ा सब कुछ सागर है हमारे पास, ज्ञान और विज्ञान और अनुसंधान का, लेकिन इस पर अनुसंधान होकर के आगे नहीं बढ़े हम, उसको अनुसंधान के रूप में आगे विश्व की शिखर पर हमको पहुँचना है। और इसलिए मैं समझता हूँ कि जो हम NRF लाए, राष्ट्रीय अनुसंधान प्रतिष्ठान, ये जो लाए हैं वो एक संस्कृति शोध की होगी। अब शोध की संस्कृति में आपको तो मालूम है कि हम लोगों ने जब प्रधानमंत्री जी कहते हैं कि मुझे नए भारत के निर्माण की जरूरत है, आपको पता है कि पीछे के समय भी आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने हमारा मार्गदर्शन किया था और कितना समय दिया था हमको, एक एक बिंदु करके उन्होंने जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति का उस विषय में किया। और उनका विजन बहुत साफ है, वो एक नए भारत के निर्माण की बात करते हैं, कैसा भारत जो स्वच्छ भारत हो। ये स्वच्छता केवल इस सफाई का नहीं है, मन की स्वच्छता, दिल की स्वच्छता, कलुषितता, स्वच्छ भारत, सशक्त भारत, स्वस्थ भारत, श्रेष्ठ भारत, आत्मनिर्भर भारत और एक भारत। ये ऐसा भारत चाहिए जो आत्मनिर्भर भी हो, सशक्त भी हो, समर्थ भी हो, एक और श्रेष्ठ भारत। उस श्रेष्ठ भारत का रास्ता भी यदि मोटा मोटा देखेंगे तो मेक इन इंडिया, डिजिटल इंडिया, स्किल इंडिया, स्टार्टअप, स्टैंड अप और प्रधानमंत्री मुद्रा से होकर के गुजरा है। और इन सब के लिए, मेक इन इंडिया के लिए भी और डिजिटल इंडिया के लिए भी और स्किल इंडिया के लिए भी पाकत रास्ते हैं। और इन रास्तों पर उन्होंने, प्रधानमंत्री जी ने पीछे के दिनों में कहा कि इन सब के लिए ये देश श्रेष्ठ बने, ये देश आत्मनिर्भर बने, ये पूरी दुनिया का मार्गदर्शक बने, इसके लिए ये जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 आई है ये उसकी आधारशिला है। इस आधारशिला को रखने वाले लोग आज मेरे सामने हैं। तो मैं कहना चाहता हूँ, जब आधारशिला रखी जाती है तो उसमें मजबूती होती है, उसमें विजन होता है, उसमें मिशन होता है, उसमें इच्छा शक्ति होती है, उसमें दूरदृष्टि होती है, उसमें किसी भी सीमा तक पराकाष्ठा तक समर्पण होता है। और इस समय इसमें जरूरत है इस सब की, क्योंकि ये जो नई शिक्षा नीति आई है इसको धरती पर क्रियान्वित होना है। इस नई शिक्षा नीति को, ये जैसे मैंने कहा कि शोध और अनुसंधान की दिशा में हम ये स्पार्क, हम दुनिया के 127 विश्वविद्यालयों, शीर्ष विश्वविद्यालयों के साथ हम पारस्परिक अनुसंधान कर रहे हैं। हम स्ट्राइड के तहत अंतर विषय शोधों में जुटे हुए हैं।
हम स्टार्स के तहत विज्ञान के क्षेत्र में तमाम अनुसंधान कर रहे हैं। इम्प्रिंट है, इम्प्रेस है प्रधानमंत्री अध्येता वृत्ति, और अब तो NRF आ गया। तो मैं ये समझता हूँ कि हमारे सामने ये बड़ी चुनौती है, और इसलिए ये शोध की संस्कृति कैसे करके हमारी हो सकती है इसकी ज़रूरत है। मुझे लगता है कि विभिन्न कार्यों को अलग अलग करके ये कुछ जो शिक्षा आयोग की स्थापना का है, उच्च शिक्षा आयोग की स्थापना एक छत्र के नीचे, ये सभी जो प्रशासन भी देखेंगे, मूल्यांकन भी देखेंगे, वित्तीय व्यवस्था भी देखेंगे, जो पाठ्यक्रम को भी देखेंगे, अलग अलग जो स्वतंत्र काउंसिल हो गया वो एक ही छत के नीचे हो गए, तो किसी को भटकने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि हमको छलांग मारनी है, कम समय है और कम समय में बहुत कुछ करना है। तो फिर इन सारी व्यवस्थाओं को एकजुट होकर के एक साथ रहना की ज़रूरत होगी। मुझे लगता है कि जो स्वायत्तता की है, हम लोग हमेशा इसके पक्षधर रहे हैं कि शैक्षणिक संस्थानों को स्वायत्तता मिलनी चाहिए, और स्वायत्तता उसकी मूल्यांकन के आधार पर मिलना चाहिए। तो जहां हम लोगों ने ये किया है कि विश्वविद्यालय भविष्य में चरणबद्ध तरीके से कैसे करके संबद्धता 300 तक ही एक विश्वविद्यालय, ताकि उन जो महाविद्यालय हैं 300 महाविद्यालयों की यदि संबद्धता उसकी होती है तो उन महाविद्यालयों को पूरी ताकत के साथ बहुत अच्छे तरीके से वो विश्वविद्यालय उभार सकता है। और जो 45,000 डिग्री कॉलेज हैं हमारे, उन 45,000 डिग्री कॉलेजों को चरणबद्ध तरीके से कैसे करके, अभी जब बात हो रही थी मूल्यांकन की बात हो रही थी, चाहे NAC हो चाहे NIRF हो, वो जब तक हम अपना मूल्यांकन नहीं करेंगे तब तक कैसे आगे बढ़ेंगे। तो ये भी चरणबद्ध तरीके से, अभी 45,000 डिग्री कॉलेजों में केवल 8,000 डिग्री कॉलेज ही स्वायत्तता को लिए हुए हैं। तो बी को ए में ले जाएंगे, ए को ए प्लस में ले जाएंगे, ए प्लस को ए प्लस प्लस में ले करके जाएंगे और आगे बढ़ाएंगे हम। और इसलिए ये चरणबद्ध तरीके से स्वायत्तता देने का भी ये इसमें प्रावधान है। और इसलिए मैं ये समझता हूँ कि प्रौद्योगिकी के क्षेत्र का जिस सीमा तक हम उपयोग कर सकते हैं उसके लिए नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम अलग से भी बनाया गया है कि किसी तरीके से ये टेक्नोलॉजी को ज़्यादा से ज़्यादा हम उपयोग कर सकें अपनी प्रगति के लिए। तो मैं ये समझता हूँ कि आज हमारे सामने जो चुनौती है, वो चुनौती हमारे सामने इस शिक्षा नीति को क्रियान्वित करने की है। हम लोग अपने संस्थानों को विश्वसनीय तरीके से आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, उनकी गुणवत्ता, उनकी प्रखरता, उनका जो स्तर है किस तरीके से लोगों में भरोसा पैदा कर सकता है। आखिर क्यों जाएं इस देश के 7.5 और 8 लाख छात्र विदेशों में पढ़ने के लिए, जहां तक्षशिला और नालंदा विक्रमशिला जैसे विश्वविद्यालय इस देश के अंदर हों, जहां पूरी दुनिया ज्ञान विज्ञान और अनुसंधान के लिए आती हो, ऐसे ऐसे देश से लोग बाहर क्यों जाएं? इसलिए हमने कहा स्टडी इन इंडिया और स्टे इन इंडिया, स्टे इन इंडिया, ये हमने अभियान लिया इस समय कि उनको स्टे करना चाहिए, जो उनको दुनिया में शिक्षा मिल सकती है वो शिक्षा हमारे यहाँ भी मिल सकती है। इसलिए हमने दुनिया के शीर्ष टॉप 100 विश्वविद्यालयों को भारत की धरती पर हम आमंत्रित भी करेंगे, और लेकिन वो हमारी शर्तों पर होंगे, वो हमारे पाठ्यक्रमों के साथ समन्वय करेंगे, और हमारे भी जो शीर्ष विश्वविद्यालय उनको भी हम दुनिया के अंदर तक लेकर के जाएंगे। जैसे हमने ज्ञान में हमने बाहर की फैकल्टियों को यहाँ लाए हैं, लेकिन अब हमने ज्ञान प्लस में हमारे भी जो फैकल्टी वो दुनिया में पढ़ाने के लिए जाएं, ये माहौल हमको बनाना पड़ेगा। मैं इस बात से सहमत हूँ कि जिन लोगों ने, जो लीडर हैं, जो कुलपतिगण हैं, उन कुलपतिगण को अपनी जो टीम है, पहले तो अपने आप को बहुत सशक्त करना पड़ेगा, और उसके लिए रास्ता आप तो तय करना पड़ेगा। प्रधानमंत्री जी ने तो पिछली बार भी कहा, मैं चट्टान की तरह आपके साथ खड़ा हूँ, आप क्रियान्वित करें, ताकत के साथ करें, तेजी से करें, समय कम है, दौड़ लगानी है, विश्व के स्तर पर जाना है, विश्व की रैंक में शिखर पर पहुँचना है, और सारे के सारे रास्ते आपके सामने हैं। और इसलिए मैं समझता हूँ कि IOE हम लोगों ने ये उन 20 संस्थाओं को, जो भी 10 प्राइवेट और 10 हम लोगों ने सरकारी संस्थानों को किया, जो राष्ट्रीय नहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शिखर को चूम सकें और उनकी उत्कृष्टता, उनकी गुणवत्ता, वो शोध अनुसंधान के क्षेत्र में
जो नवाचार के क्षेत्र में उसी सीमा तक की शिखर तक प्राप्त हो और इसको हम तेजी से आगे बढ़ाएंगे इस अभियान को। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि यदि ये नई शिक्षा नीति के बारे में हम चर्चा करें तो ये जो शिक्षा नीति है, ये शिक्षा नीति कहती है नेशन फर्स्ट और कैरेक्टर मस्ट। ये यदि चरित्र नहीं हुआ किसी भी, और राष्ट्र हमारे लिए नंबर एक है और वो हमारा चरित्र भी है, इसीलिए हमने ये पहला देश होगा जो जीवन मूल्यों के आधारशिला पर खड़े होकर के और विश्व की प्रतिस्पर्धा के शिखर तक पहुंचने की सामर्थ्य रखता है, ये वो शिक्षा नीति आई है। और इसलिए जो भारतीय जीवन मूल्य हों, लोकल भी होगा, ये ग्लोबल भी होगी शिक्षा नीति, ये इसमें लोकस भी होगा, इसमें फोकस भी होगा, इसमें टैलेंट पैदा भी होगा और टैलेंट का विस्तार भी होगा। तो टैलेंट भी होगा, कंटेंट भी होगा, पेटेंट भी होगा और रिलीवेंट भी होगा, ये ही शिक्षा नीति में। और यदि मैं ये कहूँ कि इनको मैं 5 I में बांध दूँ इस शिक्षा नीति को, तो मैं कहना चाहता हूँ ये इंडियन होगी, इंटरनेशनल होगी, इंटरैक्टिव होगी, इम्पैक्टफुल होगी, इंक्लूसिव होगी। ये भारतीय आधारशिला पर होगी, ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिस्पर्धा में शिखर को प्राप्त करेगी, ये संवाद पूर्ण होगी, ये प्रभाव पूर्ण होगी और ये समावेशी होगी। इन सिद्धांतों को आगे रख करके हम लोग लगातार आगे बढ़ रहे हैं और ये जो शिक्षा नीति ये तय करती है कि केवल डिग्री देना ये शिक्षा नीति का काम नहीं है। शिक्षा का काम केवल डिग्री देना और इनोवेशन रिसर्च की ओर आगे कैसे हम बढ़ सकते हैं, और इसलिए कंटेंट भी हो और पेटेंट भी हो, ये कैसे हो सकता है इस शिक्षा नीति में, इसको हमको देखना है। मैं ये समझता हूँ कि पीछे के समय में जो कोविड के समय में भी हम लोगों ने बहुत सारी चुनौतियों का सामना किया, मुकाबला किया, और उन चुनौतियों का भी मुकाबला हमारे सारे विश्वविद्यालयों ने मिलकर के किया। ये बात सही है कि जिस तरीके से एकाएक पूरी दुनिया कोविड के गहरे संकट से होकर के गुजरी, हमारा देश तो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है। और यदि मैं केवल शिक्षा की बात करूं तो यहाँ 1000 से भी अधिक विश्वविद्यालय हैं, यहाँ 45,000 से अधिक डिग्री कॉलेज हैं, यहाँ 16-15 लाख से अधिक स्कूल हैं, 1,09,00,000 से अधिक अध्यापक हैं, और यहाँ छात्रों की संख्या देखेंगे तो जितना कुल अमेरिका की जनसंख्या नहीं है उससे भी ज़्यादा 33 करोड़ से अधिक छात्र छात्राएं। ये है वैभव इस देश का, ये है हमारा, और ये देश अब आगे 25 वर्षों तक युवा देश रहने वाला है। ये जो ताकत है, इस ताकत का इस्तेमाल हम किस तरीके से कर सकते हैं, ये हमारे सामने चुनौती है, और इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि हम उस ताकत का किस तरीके से व्यवस्थित उपयोग करें, दौड़ाएँ, विजन के साथ दौड़ें। हमारा टारगेट निश्चित हो, हम नई शिक्षा नीति जैसे बहुत अच्छे सुझाव आए कि हम जो तत्काल कर सकते हैं उसको हम तत्काल करना है, और करना ही करना है, हमने मिशन मोड में करना है। आगे आने वाले जो भी संस्थान होंगे, चाहे विश्वविद्यालय होंगे, चाहे कोई डिग्री कॉलेज होंगे, चाहे डीम्ड विश्वविद्यालय होंगे, बिना मूल्यांकन के वो आगे नहीं बढ़ सकेंगे। और इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि देश को आगे बढ़ाना है तो शिक्षा का आधार हमको और मजबूत करना होगा। और इसलिए जो इस बात को मैं कह रहा था कि हिंदुस्तान भी उस कोविड की महामारी से अछूता नहीं रहा, 33 करोड़ छात्र छात्राएं अपने घर में सुरक्षा के लिए कैद हो गए, और ऐसे समय में उनको ऑनलाइन शिक्षा देने की जो सबसे बड़ी चुनौती थी, एक छोटी चुनौती नहीं थी, लेकिन आप सब लोगों ने किया। मैं आपको योद्धा कहता हूँ, आपको मैं ये कहता हूँ। मुझे मालूम है अभी UGC के चेयरमैन चर्चा कर रहे थे, हम लोग रात दिन बातचीत करते रहे, अनिल सहस्रबुद्धे हों, चाहे UGC के चेयरमैन हो, और चाहे हमारी तमाम संस्थाएं हों, उन संस्थाओं ने मिशन मोड में रात दिन काम किया। अगला क्षण क्या आने वाला है, हम क्या कर सकते हैं, हम छात्र के साथ कहाँ खड़ा रह सकते हैं, अध्यापक के साथ कहाँ खड़ा रह सकते हैं, अभिभावक के साथ कहाँ खड़ा रह सकते हैं। और इसलिए इन 33 करोड़ छात्र छात्राओं और उच्च शिक्षा में जो लगभग 3.5 करोड़ से भी अधिक जो छात्र छात्राएं हैं, उनको किस तरीके से अध्यापकों ने और अभिभावकों ने मिल करके और ऑनलाइन में आपने उन छात्रों को संभाला है। अभी भी आप परीक्षा करवा रहे हैं, क्योंकि
परीक्षा यह फाइनल ईयर की परीक्षा के लिए हमने आग्रह किया और बहुत सोच समझ करके किया, क्योंकि सभी लोगों का और यूजीसी ने जो विचार विमर्श किया होगा, जो यूजीसी कमीशन ने विचार विमर्श किया होगा, वो सही अर्थों में विचार विमर्श किया होगा कि हम किसी भी छात्र के भविष्य के साथ कोई प्रश्न चिन्ह इन एक वर्ष में नहीं छोड़ना चाहेंगे कि उसको कहीं भी जाए वो कहे कि ये कोविड डिग्रीधारी है। नहीं, कोई बात नहीं, थोड़ा सा समय लगेगा, थोड़ा सा कठिनाइयाँ ज़रूर हैं, लेकिन उसको वो फाइनल परीक्षा देगा ताकि उसकी पूरे भविष्य में ये कोविड डिग्रीधारी न कहलाए, सारे जीवन की उसकी साधना को केवल एक ही साल जो है ब्रेक न कर दे, कठिनाई पैदा न कर दे। और इसलिए आप सब लोगों ने जिस तरीके से चाहे ऑनलाइन हो, चाहे मेन लाइन हो, चाहे तमाम प्रकार की अलग अलग प्रकार से आप पूरी छूट थी आपको कि किस रूप में आप करना चाहते हैं और अब सितंबर तक आप उन परीक्षाओं को कराना चाहते हैं। मुझे इस बात की खुशी है कि देश के सभी राज्यों से जब मैं विश्लेषण करता हूं तो अधिकांश विश्वविद्यालयों ने अपनी परीक्षा या तो करा दी है या करा रहे हैं या कराने वाले हैं। और मैं समझता हूं कि आपने विषम परिस्थितियों में जिस तरीके से बहुत धैर्य के साथ, बहुत प्रखरता के साथ, संवेदनशीलता के साथ ये काम किया है, वो छोटी बात नहीं है। पूरी दुनिया इसके, ये दुनिया में एक नया उदाहरण दिया आपने, ये पूरी दुनिया में नया उदाहरण दिया। और अब तो जो हमारा ऑनलाइन एजुकेशन है, हमने जो टॉप 100 हमारे 100 विश्वविद्यालय हैं उनको हमने ऑनलाइन एजुकेशन के साथ जोड़ा है, लेकिन पहले 20% से लेकर के उसको भी बढ़ा करके अब 40% ऑनलाइन और 60% मेनलाइन का जो है ये रखा है यूजीसी ने। यूजीसी का ये निर्णय भी बहुत अच्छा निर्णय है और निकट भविष्य में हम मिलकर के जो ऑनलाइन एजुकेशन है, क्योंकि अभी भी हमने प्रधानमंत्री ई विद्या के तहत वन नेशन वन डिजिटल प्लेटफॉर्म का निश्चित किया, वन क्लास वन चैनल का हम लोगों ने तय किया। और अभी जो इस नई शिक्षा नीति में नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम जो हम ला रहे हैं वो अपने आप में बहुत बड़ा काम करेगा। हम तकनीकी के साथ, प्रौद्योगिकी के साथ किस तरीके से अपने शिक्षा को आगे बढ़ा सकते हैं, मैं ये समझता हूँ चाहे स्वयं है, चाहे स्वयं प्रभा है, और चाहे ई पाठशाला है, चाहे दीक्षा है, और चाहे NDL है, हमारे तमाम क्षेत्रों में ये तेज़ी से जो हमारा डिजिटल जो काम चल रहा है वो भी अपने में मुझे लगता है पूरी दुनिया के लिए एक उदाहरण बनेगा। आप लगातार चर्चा कर रहे हैं, नई शिक्षा नीति में आप चर्चा कर रहे हैं, अब मुझे भरोसा है कि जिस तरीके से आप लोग परामर्श कर रहे हैं, जिस तरीके से आप काम कर रहे हैं, नेल्सन मंडेला का आपने जिक्र किया कि उन्होंने कहा था कि दुनिया में कोई भी परिवर्तन करने के लिए यदि सबसे बड़ा हथियार है तो वो शिक्षा है, और आज परिवर्तन की ज़रूरत है। आज पूरी दुनिया हिंदुस्तान की ओर फिर देख रही है, लोगों को दुनिया को लगता है कि हाँ फिर हिंदुस्तान 21वीं सदी के जो ज्ञान की सदी होगी, उस सदी में पूरी दुनिया की ज्ञान की महाशक्ति स्थापित होगा। और निश्चित रूप में, क्योंकि हमारे पास विजन की कमी नहीं है, मिशन की कमी नहीं है, विचारों की कमी नहीं है, प्रखरता की कमी नहीं है, क्या कमी है, शोध और अनुसंधान की यदि कमी है तो उसका भी वातावरण हम बनाएंगे, शोध और अनुसंधान के क्षेत्र में भी हम आगे बढ़ेंगे, अपने को साबित करेंगे। और विवेकानंद जी ने भी कहा था, स्वामी विवेकानंद ने कहा कि जितनी बड़ी चुनौती होती है, जितनी बड़ी कठिनाई होती है, उतनी बड़ी सफलता और उतनी बड़ी जीत भी होती है, लेकिन ज़रूरत है चुनौती का मुकाबला करने की। चुनौती से भागने वाला व्यक्ति तो कहीं खड़ा हो ही नहीं सकता है, लेकिन यदि चुनौती का ठीक ठीक मुकाबला किया तो वही चुनौती अवसरों में तब्दील होती है। और ये हमने देखा है इस कोविड के समय में भी, जब प्रधानमंत्री जी ने कहा था नौजवानों से कि आप क्या कर सकते हैं, तो मुझे याद है कि हमारे विश्वविद्यालय, हमारे IITs, हमारे NITs, हमारे ICER, वहाँ हमारे शोध छात्र और हमारी फैकल्टी रात दिन प्रयोगशालाओं में थे, और उन्होंने जो इस बीच काम किया है, अद्भुत काम किया, दुनिया में शायद ही कभी इतना बड़ा काम हुआ होगा। जो इसी बीच कोविड में हमने युक्ति पोर्टल, युक्ति टू भी किया है, और आपको लगेगा कि कितना बड़ा शोध और अनुसंधान हुआ है। तो ये जब हम चुनौती का मुकाबला करते हैं तो अवसरों में तब्दील होती है, और जो ये चुनौती हमारे सामने है, ये
इस चुनौती का भी हम मुकाबला करेंगे और हिंदुस्तान की जो नई शिक्षा नीति आई है जो दुनिया के सबसे बड़े परामर्श से होकर के गुजरी है, जो शिक्षा नीति जमीन पर खड़े होकर के आसमान को छूने की वादा रखती है, जो अतीत को लेकर के वर्तमान के साथ जोड़ करके नवाचार के साथ पूरे भविष्य को तय करेगी और विश्व प्रतिस्पर्धा में शिखर को चूमेगी, वो शिक्षा नीति है। ज्ञान विज्ञान अनुसंधान नवाचार प्रौद्योगिकी से युक्त संस्कार युक्त हम मनुष्य को महामानव बनाना चाहते हैं। यदि मनुष्य ही मनुष्य नहीं है तो क्या करना है। हमारे यहाँ कहा जाता रहा हमेशा, अरुण यह मधुमय देश हमारा, जहाँ पहुँच अनजान चीज को मिलता एक सहारा, हम तो वो लोग हैं। लेकिन सहारा कौन दे सकता जो ताकतवर हो, कमजोर किसी को सहारा नहीं दे सकता, सहारा मजबूत आदमी देता है। और मजबूती का मतलब, ताकतवर का मतलब विचारों की ताकत, और विचार कहाँ से आएंगे, हमारी शिक्षा से आएंगे, हमारे संस्कारों से आएंगे। जैसे जिस तरीके से कोई कटी हुई पतंग, कोई केवल डिग्री लेकर के बढ़ने वाला, जैसे कटी हुई पतंग की तरह वो यदि जमीन से कट गई तो आसमान में उड़ रही है, उसको भी पता नहीं होता कि उसका अंत कहाँ होगा, किस हस्त्र में वो कटी हुई पतंग जाएगी। हवा के झोंक इधर आता है तो उधर ही भागती है, इधर होता है तो इधर जाता है, अंत तो गत्ता वो कहाँ पर इस खाई में गिरेगी उसको भी पता नहीं है। और ठूंठ सा खड़ा भी कोई इंसान यदि खड़ा हो गया तो न तो फल दे सकता है न छांव दे सकता है। तो उसकी जिसकी जड़ें गहरी नहीं है, वो छोटे से एक हवा का झोंके आने से वैसे उखड़ करके चला जाता है। हमको जड़ें गहरी चाहिए ताकि तमाम आंधी और तूफान भी उसको उखाड़ न सकें, और वो गहरी जड़ों वाला छोटा ही पेड़ क्यों नहीं है, वो फल भी देगा छांव भी देगा, वो पर्यावरण को भी अच्छा करेगा, नया जीवन भी देगा। मुझे भरोसा है कि जो आज ये सम्मेलन हो रहा है और जो विश्वविद्यालय संघ इस बात के लिए कटिबद्ध है, वो जरूर इस निष्ठा के साथ, इस संकल्प के साथ इस अभियान को आगे लेकर के जाएगा। और मुझे भरोसा होता है क्योंकि पीछे के समय में ये बात सही है कि मार्च में ये होना था और मैंने भी समय दे दिया था, लेकिन परिस्थितियाँ थी। उसके बाद बीच में फिर एक अवसर ऐसा आया जब ये हुआ कि एक बार फिर इसको करना है, तब भी थोड़ा सा परिस्थितियाँ ऐसी हुई कि हम इस सम्मेलन को नहीं कर पाए। लेकिन मैं पंकज मित्तल और अध्यक्ष दोनों लोगों को मैं कहना चाहता हूं, आप पूरी ताकत के साथ इसको अभियान को आगे बढ़ाइए, हम सब लोग आपके साथ हैं। सारे विश्वविद्यालय जिस दिन मिल करके इस चुनौती का मुकाबला करेंगे और इस नीति को रात दिन खप करके नीचे तक लेकर के जाएंगे, जो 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 कर सकता है वो करिए, जो प्रशासनिक आदेशों से चेंज हो सकता है उसको वो करिए, जो आगे आपने कुछ नयापन करना है उसको नए पाठ्यक्रम करने, विविध विषयों के साथ समन्वय करना है, आप जो जो कर सकते हैं आप ताकत के साथ करिए। तो मैं बहुत शुभकामनाएं, और आज भी आप सब लोग जुड़े हुए हैं, मेरी शुभकामनाएं कि आप आज का दिन ये विश्वविद्यालय संघ के इतिहास में एक नए परिवर्तन, नए क्रांति के साथ जिस विजन के साथ वो स्थापना हुई है, वो आज का दिन, आज के से जो अभियान आप लगातार करेंगे और नई शिक्षा नीति को, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 को सभी विश्वविद्यालय, अपने सभी महाविद्यालयों में, सभी विभागों में, सभी क्षेत्रों में इसकी लगातार परिचर्चा करें। चर्चा करने से कुछ नई चीज़ पैदा होती है, और मैं तो सौभाग्यशाली हूँ कि मैंने देश के 33 करोड़ छात्र छात्राओं और अभिभावकों से सीधी बात की, मैंने आप सब 1000 विश्वविद्यालयों के कुलपतियों से सीधी बात की, मैंने 45,000 डिग्री कॉलेज के सभी प्रिंसिपल और अध्यापकों से बात की, मैंने सभी शिक्षा भी सभी शिक्षा मंत्री हूँ, देश के सभी शिक्षा मंत्री हूँ, चाहे शिक्षा सचिव हों चाहे शिक्षा निदेशक हों, सबके साथ लगातार परामर्श किया, जनप्रतिनिधियों के साथ। इसीलिए मैंने कहा कि ग्राम सभा से लेकर पार्लियामेंट तक 2.5 लाख तो ग्राम समितियों का सुझाव परामर्श लिया, और उसके बाद पार्लियामेंट के सब सांसदों के साथ प्रदेश वाइज सुबह 10 बजे से शाम की 6 बजे तक लगातार परामर्श किया। और उसके बाद भी जिस दिन मैंने इस परिवार को ज्वाइन किया था उसी दिन उसका मसौदा
पब्लिक डोमेन में डाल करके 2.25 लाख इसमें सुझाव आए। मैं कस्तूरी रंगन जी और उनकी पूरी कमेटी को धन्यवाद देना चाहता हूँ। मंजुल भार्गव अमेरिका में रहते हैं, लेकिन जब भी हमने उनको याद किया रात दिन खपे सुबह अपने खर्चे पर आकर के उन्होंने काम किया। कस्तूरी रंगन जी की पूरी कमेटी रात दिन खप करके इन 2.25 लाख सुझावों को भी हमने एक एक का विश्लेषण किया। कोई ये नहीं कह सकता, मैं आज भी कह सकता हूँ, किस कुलपति ने क्या क्या सुझाव दिए, किस राजनीतिक व्यक्ति ने क्या क्या सुझाव दिए, किस शिक्षाविद ने क्या क्या सुझाव दिए, किस देश के शिक्षा मंत्री ने क्या क्या सुझाव दिए, देश के किन महत्वपूर्ण लोगों ने क्या क्या सुझाव दिए, आज भी वो सब कुछ मेरे पास है। और इसलिए लोगों को खुशी होती है, आज देश में उत्सव और उल्लास का माहौल है इस नई शिक्षा नीति को लेकर। उनको लगता है अभी एक नए परिवर्तन की भयार आ रही है और ये भयार आपसे होकर के गुजरती है। मेरे देश के प्रधानमंत्री जी ने आप पर बहुत भरोसा किया, उस दिन भी उन्होंने कहा कि मैं इच्छा शक्ति का धनी हूँ और मैं पूरी ताकत के साथ आपके साथ हूँ, आप इसको लागू करिए, आप नीचे तक लेके जाइए। मेरी शुभकामना और आपका सबका अभिनंदन, बहुत बहुत धन्यवाद। माननीय मंत्री जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद इतने सशक्त और इतने इंस्पायरिंग संबोधन के लिए, हम आभारी हैं आपके। और सबसे पहले मैं आपको पर्सनली धन्यवाद देना चाहूंगी कि आपने हमें और देश को नई शिक्षा नीति सौंपी। हम सभी इसके महत्वपूर्ण स्टेक होल्डर्स हैं और हम आशा करते हैं कि इस नई शिक्षा नीति से भारत फिर से विश्व गुरु बनने की संकल्पना को पूरा कर पाएगा। तो जैसा कि आपने कहा कि बहुत ही इंस्पायरिंग लाइन्स हैं ये कि बदलते समय के अनुसार हमें जय जवान से जय किसान से जय विज्ञान और फिर अब जय अनुसंधान को अडॉप्ट करने की जरूरत है। तो एक बार फिर से आपका बहुत बहुत आभार, आप अपना अमूल्य समय निकाल कर हमसे जुड़े और आपने हमें संबोधित किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच। एंड नाउ आई रिक्वेस्ट प्रोफेसर जी एस बाजपेयी टू डिलीवर द वोट ऑफ थैंक्स। प्रोफेसर बाजपेयी इज एन ऑथर, रिसर्चर एंड एडमिनिस्ट्रेटर एंड ही सर्व्स एज प्रोफेसर ऑफ क्रिमिनोलॉजी एंड क्रिमिनल जस्टिस। He's a chair professor at K.L. Arora Chair in Criminal Law at National Law University, Delhi. And he's also the chairperson at the Center for Victimology and Criminology. He's also the registrar at National Law University, Delhi. Professor Bajpayee, over to you. A university should be a place of light, of liberty, and of learning. Is sankalpana par adharit aaj ka yeh vimarsh रीइमेजिनिंग इंडियन यूनिवर्सिटीज पर केंद्रित है। मैं विशेष रूप से आप सबकी उपस्थिति ज्ञापित करना चाहूँगा। माननीय केंद्रीय शिक्षा मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी, प्रोफेसर डीपी सिंह अध्यक्ष यूजीसी और प्रोफेसर तेज प्रताप जी अध्यक्ष एआईयू, प्रोफेसर सहस्त्र बुद्धे जी, प्रोफेसर के अग्रवाल जी और एआईयू की सेक्रेटरी जनरल पंकज मित्तल जी और नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी दिल्ली के वाइस चांसलर प्रोफेसर रणवीर सिंह जी, मुझे ये कहते हुए बड़ा हर्ष हो रहा है कि भारतीय विश्वविद्यालय संघ और नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की ओर से ये जो आज 2 दिवसीय कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है, इस वेबिनार में भागीदारी कर रहे सभी विशिष्ट एवं प्रबुद्ध विशेषज्ञों को बहुत बहुत धन्यवाद और आभार ज्ञापन करना मेरे लिए एक गौरव का विषय है। इस संयुक्त तत्वाधान के माध्यम से उच्च शिक्षण संस्थाओं के संवर्धन हेतु व्यापक विचार विमर्श संभव हो सका है। इस 2 दिवसीय प्रक्रिया में विश्वविद्यालयों के शीर्ष नेतृत्व को उच्च शिक्षा की गुणवत्ता तथा बेहतर नियोजन के लिए निश्चित रूप से लाभ प्राप्त होगा। नई शिक्षा नीति के परिप्रेक्ष्य में यह प्रयास और भी सार्थक प्रतीत होता है। एआईयू की स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित इस कार्यक्रम की प्रमुख संकल्पना विश्वविद्यालय के पुनरावलोकन की है। अभी इस अवसर पर एक बुक और एक मोनोग्राफ भी जारी किया गया है। एआईयू का पोर्टल भी आज माननीय मंत्री जी द्वारा जारी किया गया है। इस हेतु एआईयू की पूरी टीम को विशेष विशेष शुभकामनाएं। मैं प्रमुख रूप से उल्लेखित करना चाहूँगा कि आज के कार्यक्रम में हमारे माननीय मंत्री डॉक्टर रमेश पोखरियाल जी, जो कि केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं, उनकी गरिमामय उपस्थिति हम सभी के लिए एक
प्रेरणा स्रोत रही है। AIU और NLU दिल्ली एवं समस्त वाइस चांसलर्स की ओर से आपको बहुत बहुत आभार। मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि शिक्षा मंत्रालय, जो कि अब शिक्षा मंत्रालय है, केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय है, उसने उच्च शिक्षा के क्षेत्र में जितने विशेष प्रयास किए हैं, स्वतंत्र भारत में मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि ये अब तक के सर्वश्रेष्ठ विकास हैं। क्योंकि नई शिक्षा नीति तो अभी जारी हुई है, लेकिन पिछले लगभग 6 सालों से ऐसा देखा गया है कि इतने नए कदम उठाए गए हैं जो कि बड़े इनोवेटिव हैं, और समस्त उच्च शिक्षण संस्थाओं को इस हेतु बहुत बहुत लाभ हुआ है। चाहे वो MOOCs के प्रोग्राम हो, EPG पाठशाला हो, ज्ञान हो, डिजी लॉकर हो, मुझे लग रहा है नई शिक्षा नीति की शुरुआत इन सभी माध्यमों से पहले ही शुरुआत हो चुकी थी। औपचारिक रूप से आज ये शिक्षा नीति हम सबके सम्मुख है। माननीय मंत्री जी ने जो आज उद्बोधन दिया, वो मुझे लगता है एक देश के सम्मुख नई शिक्षा नीति भी है, और एक शिक्षा के संदर्भ में एक पूरा विजन डॉक्यूमेंट है। उन्होंने जो जीवन मूल्यों पर जिस तरह से बल दिया, और अतीत और वर्तमान की जो एक संयुक्त रूप से ले जाने के लिए जो एक प्रयत्नशीलता की ओर इशारा किया है, मैं उसको एक बहुत महत्वपूर्ण आधार मानता हूँ। और जिस शोध संस्कृति की आपने बात की, और जिस तरह से एक नेशनल इंस्टीट्यूशन फॉर रिसर्च के लिए जो उल्लेख किया, वो अपने आप में एक बहुत महत्वपूर्ण डेवलपमेंट है। और जय अनुसंधान एक, मुझे लग रहा है, एक ऐसा इंस्पायरिंग स्लोगन होने वाला है, क्योंकि 21st सेंचुरी में भारत जैसे देश में इसकी बहुत बहुत ज़रूरत है। इस शिक्षा नीति का महत्व सिर्फ यहाँ तक सीमित नहीं है कि इसके माध्यम से बहुत कुछ विश्वविद्यालयों के लिए मिलेगा या उनका विकास होगा। मुझे लग रहा है भारत जैसे बड़े देश में, जो सबसे बड़ा प्रजातंत्र दुनिया में, उसमें कुछ भी महत्वपूर्ण होता है वो पूरी दुनिया के लिए एक मिसाल बनता है, एक अवलोकन का बिंदु बनता है। और जिस तरह से आपने उद्बोधन में अपने उल्लेखित किया, उससे ये प्रतीत होता कि शिक्षा का अपने आप में, शिक्षा का कोई उद्देश्य नहीं है, शिक्षा अपने आप में एक उद्देश्य है। और मुझे लगता है कि पूरी शिक्षा नीति एक क्रियान्वयन के लिए एक ब्लूप्रिंट है। तो आज समस्त वाइस चांसलर यहाँ मौजूद हैं, उपलब्ध हैं, मुझे लग रहा है उनके सम्मुख एक चुनौती होगी कि किस तरह से इस पूरी शिक्षा नीति के प्रभावी कार्यान्वयन की दिशा में कार्य किया जाए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आज आपने विशेष रूप से इस कार्यक्रम के लिए समय निकालकर एक अत्यंत प्रभावी उद्बोधन हम सबके समक्ष प्रस्तुत किया। मैं विशेष रूप से आभार व्यक्त करता हूं प्रोफेसर DP सिंह का, जो कि अध्यक्ष हैं UGC, और उनके अथक प्रयास UGC के माध्यम से और विश्वविद्यालयों को जिस तरह से लाभ होता रहा है, और आज उन्होंने जिस तरह से एक मूल आधारों की बात की, उनसे पुनः ये प्रतीत होता है कि शिक्षा के जो मूल उद्देश्य हैं वो लगभग वही हैं, सनातन हैं, और लेकिन नए मानदंड और उसकी क्रियान्वयन के लिए जो आवश्यकताएं हैं उस पर हमें ध्यान देने की जरूरत है। मैं विशेष रूप से आभारी हूँ दो विशिष्ट उद्बोधनों के लिए, जो प्रोफेसर अनिल सहस्रबुद्धे द्वारा और प्रोफेसर KK अग्रवाल द्वारा आज प्रस्तुत किए गए। आयोजन समिति अपनी विशेष कृतज्ञता आप दोनों के प्रति ज्ञापित करती है, और मुझे ये, हम सभी इस बात की अपेक्षा करते हैं कि आपके अनुभव का और आपके शिक्षण जगत में विशेष योगदानों का लाभ समस्त शिक्षण जगत को भारत में प्राप्त होता रहेगा। इस कार्यक्रम के क्रियान्वयन और आयोजन में NLU दिल्ली की तरफ से एक विशेष टीम कार्य करती रही है। इस हेतु मुझे लग रहा है कि पूरी जो प्रोफेसर रणवीर सिंह जी की प्रेरणा और प्रयास और उनके विस्तृत अनुभव के मार्गदर्शन में जो टीम कार्य कर रही थी, संयुक्त रूप से काम कर रही थी, जिसमें AIU और NLU दिल्ली के बहुत से लोग उस पर काम कर रहे थे। मैं उल्लेख करना चाहूँगा, ऑफकोर्स डॉक्टर अपराजिता आज आपके सम्मुख हैं, लेकिन बैकग्राउंड में बहुत लोग काम कर रहे हैं। डॉक्टर प्रिया, डॉक्टर आकाश का नाम मैं लेना चाहूँगा, और AIU के रूप से की ओर से डॉक्टर रमा का बहुत विशेष उल्लेख यहाँ करना आवश्यक है। इसके अलावा भी बहुत लोग इसमें काम कर रहे हैं। मैं इस अवसर पर पुनः पूरी टीम को एक विशेष साधुवाद देना चाहूँगा, और जो वाइस चांसलर आज जुड़े हुए हैं इस पूरी दो दिवसीय कार्यक्रम से, क्योंकि इसके बाद बहुत से टेक्निकल सेशंस हैं, उनकी तरफ से बहुत सी इनपुट्स आज इस दो दिवसीय प्रोग्राम को मिलने वाली हैं। तो मुझे लग रहा है इस पूरे कार्यक्रम का लाभ
पूरे शिक्षण जगत को मिलने वाला है। तो जितने प्रतिभागी इसमें भाग ले रहे हैं, समस्त वाइस चांसलर और विश्वविद्यालयों के अन्य अधिकारीगण, शिक्षकगण जो इसमें सम्मिलित हैं, उनको विशेष विशेष रूप से आभार, धन्यवाद, जय हिंद। प्रोफेसर वाजपेयी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। एंड वंस अगेन आई टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू थैंक ऑनरेबल